So today we'll be starting a new section, that is governance. Have you ever seen the questions, kind of questions being asked in governance? Dekhe questions kaise puche aa rahe. Around 30 to 40 marks if you'll see, so they might ask from governance. 40 is the highest limit. Matlab kabhi do question, kabhi teen question, kabhi char question. Directly and indirectly they are asking from this section. Whatever we have studied up till now in polity, whenever it is applied to the people of the country, जो भी हमने इंस्टीट्यूशंस पढ़े थे, पार्लियामेंट, लेजिस्लेचर, एग्जीक्यूटिव, सो वट एवर फंक्शंस दे आर डूइंग, आइडिया इज टू इंश्योर द गवर्नेंस. ठीक है, जो आप लोग जाके करोगे एज एन एग्जीक्यूटिव, दैट विल बी ऑल्सो कॉल्ड एज गवर्नेंस. एज अ गवर्नमेंट, वट एवर दे आर डूइंग टू डू द बेस्ट ऑफ द पीपल इज कॉल्ड गवर्नेंस. वट एवर इज रिटन इन द प्रीएम्बल, ठीक है, क्या लिखा है, जस्टिस, लिबर्टी, इक्वालिटी, फ्रेटर्निटी, वट इज दैट. Through those particular, you can say objectives of the preamble, they are trying to achieve governance. Yani desh hit mein, sabka bhala, sabka vikas, sabka bhala kind of thing. Okay? So this is what is called the idea of governance. So in these classes, what we'll be doing is, as such, dekho syllabus mentioned hai. So first we'll be understanding what exactly is governance. Then what are the characteristics of governance? We'll understand what is good governance. We'll see who are the stakeholders involved in the governance. जैसे अभी मैंने आपसे कहा कि आप लोग जब एग्जीक्यूटिव बनोगे या कोई लेजिस्लेचर का पार्ट है तो वही गवर्नेंस करता है. लेकिन नहीं, गवर्नेंस आपके एंड से भी हो जाती है. गवर्नेंस में स्टेक होल्डर्स आप भी हो जाते हैं. ठीक है, तो टू वे प्रोसेस अभी हम देखेंगे. देन NGOs का रोल है, SHGs का रोल है. तो दीज आर द स्टेक होल्डर्स. देन गवर्नमेंट इनिशिएटिव्स, देर आर लॉट ऑफ इनिशिएटिव्स. And then there are certain challenges why the governance is not very successful. क्या issues हैं इंडिया में, क्या क्या problems आ रही है governance को लेकर. Let us say government wants to do, जैसे PM स्वनिधि योजना के बारे में फिर से news में है दो तीन दिन से. What it is all about? Street vendors. ठीक है, loan दिए, micro loans दिए, collateral free loans दिए, low interest loans दिए. ठीक है, ऐसा ही कुछ दिया. अब कहा जा रहा है it is one of the successful scheme. तो हम देखेंगे कि वो कौन सी पॉलिसी में आती है and exactly whether it is able to govern the people or not. So all these kinds of welfare schemes are also part and parcel of ensuring governance. Yani government jo bhi kuch task karti hai jisse logo ka benefit ho, that is called governance. Theek hai, so more or less ye jo pehli 10 slides hain isko aap likhte jana ya pointers bana lena. Iske baad ki jo slides hain wo aapke prahar mein material se hi hain. Exactly वही है, but I'll be dictating, kind of explaining you. Dictation नहीं दूंगा, explain करूंगा, because we have just three classes. Topics बहुत सारे हैं, classes तीन हैं, तो थोड़ा सा fast चलेंगे क्योंकि 30 marks का है, बहुत ज़्यादा time नहीं देंगे. लेकिन हाँ, ऐसा नहीं हो कि आपके सिर के ऊपर से निकले, कुछ भी confusion हो, do ask. Okay, so this is called, what is governance? देखो, technically, if I ask you what is governance, can you give me any definition? Or government of India or your constitution talks about any definition? There is no universal definition of governance. No universality in the definition. Ab South Korean government is saying, we are giving medical aid to our people. So we are giving medical aid to our people. We are giving all kinds of benefits to our people. That is governance. Okay, so there is no universal definition. From country to country it might differ. Let us say North Korea is saying whatever we are doing for our people is also governance. Similarly, South Korea is saying whatever we are doing for our people is also part and parcel of governance. So similarly, there is no specific definition. There is nothing called a universal definition. Everywhere, every country, or you can say every institution, tries to give their own definition. Okay, in this whole scenario, UNDP and World Bank, they have given certain specific definitions that you can write. UNDP. Governance is exercise of economic, political and administrative authority. Economic, political and administrative authority to manage
affairs of the government. To manage affairs of the affairs of the country at various levels. Clear? Then next, World Bank. It says that governance is a method through which power is exercised for ensuring the benefit of the people. So technically we can say that governance is nothing but ensuring constitutionalism and the idea of constitutional morality. What is constitutionalism? जल्दी बताओ, पढ़ा दो सेकंड क्लास में. कॉन्स्टिट्यूशनलिज्म इज बेसिकली फॉलोइंग द प्रिंसिपल्स व्हिच आर रिटर्नड इन द कॉन्स्टिट्यूशन. एंशर्ड इन द कॉन्स्टिट्यूशन, खत्म बात. इतना क्या सोचना? अरे वट एवर आइडियोलॉजी योर कॉन्स्टिट्यूशन हैज, इफ द गवर्नमेंट ऑफ द डे इज एबल टू इम्प्लीमेंट इट फॉर योर बेनिफिट, इट इज कॉन्स्टिट्यूशनलिज्म. मैंने बताया था ना, इज्म क्या है? फिलॉसफी बिहाइंड द कॉन्स्टिट्यूशन. फिलॉसफी क्या है? वेलफेयर स्टेट. हो गया कॉन्स्टिट्यूशनलिज्म. सो अल्टीमेटली यू कैन से, अगर क्वेश्चन आ जाता है कि दैट कॉन्स्टिट्यूशन गवर्नेंस इज देयर टू इंश्योर द कॉन्स्टिट्यूशनलिज्म जस्टिफाई, लिखो क्वेश्चन, ये लिख के आना. द गवर्नेंस प्रोसेस इन द कंट्री इज देयर टू इंश्योर constitutionalism. The governance process in the country is there to ensure constitutionalism, full stop. Justify with examples. 150 words. ठीक है, now this is your task for today, मतलब कल लेके आना है. So ultimately what governance is all about, that any governance which is ensuring constitutionalism, which is ensuring morality, is called good governance, or is called the governance in the country. Now, who are the stakeholders involved? As you can see, there are three different kinds of stakeholders. One is the state. State consists of government, judiciary, legislature, executive, or government and their three subparts. Is tarah se maan sakte hain. Then another is market. Who is market? Governance is always two-way process. Let us say, if you are not asking from the government, गवर्नमेंट इज नॉट बाउंड टू गिव यू. इसलिए कहा जाता है कि मार्केट का रोल भी उतना ही इंपॉर्टेंट है जितना गवर्नमेंट का रोल इंपॉर्टेंट है गवर्नेंस में. आप लोग डिमांड करोगे और गवर्नमेंट आपको प्रोवाइड करेगी. दिस इज द रोल ऑफ मार्केट. इन फैक्ट इन पोस्ट लिबरलाइजेशन वर्ल्ड 1991 के बाद मार्केट का रोल और ज्यादा बढ़ गया था, बिकॉज दिस इज वेयर द गवर्नमेंट वॉज रोलिंग बैक. गवर्नमेंट रोल बैक कर रही थी 91 के बाद. क्या हुआ 91 में? एलपीजी रिफॉर्म्स हुए, गवर्नमेंट ने रोल बैक किया. गवर्नमेंट ऐसे बहुत सारे फंक्शंस कर रही थी जो उसको नहीं करने थे, जैसे टेलीकम्युनिकेशन मेंटेन करना. तो अल्टीमेटली क्या हुआ, गवर्नमेंट ने प्राइवेटाइजेशन करना स्टार्ट किया और वो टेलीकम्युनिकेशन प्राइवेट को दे दिया. अब ऐसे में इंश्योर हो कि जो लोग टेलीकम्युनिकेशन की फैसिलिटी का बेनिफिट नहीं दे पा रहे, प्राइवेट सर्विसेज उनको भी बेनिफिट दें, या फिर वो लोग प्राइवेट सर्विसेज से बेनिफिट ले पाएं. तो वो क्या कर रहे हैं, वो गवर्नमेंट से पूछ रहे हैं बार बार कि हमें ये सर्विसेज चाहिए, इसलिए आप हमें सर्विसेज प्रोवाइड करो. तो गवर्नमेंट ने क्या किया, ट्राई को लेके आई. ट्राई, व्हाट इज ट्राई? इट इज नथिंग बट टू इंश्योर दैट द गवर्नेंस इन द टेलीकम्युनिकेशन सेक्टर
और द बेनिफिट ऑफ द पीपल इन द टेलीकम्युनिकेशन सेक्टर इज हैपनिंग. तो क्या हुआ, मार्केट ने क्या किया, मार्केट ने गवर्नमेंट से डिमांड की, गवर्नमेंट ने ट्राई बनाया, ट्राई ने क्या किया, प्राइसेस को रेगुलेट किया और कोशिश ये की कि चीप सर्विसेज 4G की, 3G की, 2G की लोगों तक रहे, एग्जॉर्बिटेंट प्राइसिंग ना हो, एंटी कॉम्पिटिटिव प्रैक्टिसेस ना हो, गेटिंग दिस, प्राइवेटाइजेशन के नाम पे मोनोपोलाइजेशन ऑफ ट्रेड ना हो, क्रोनी कैपिटलिज्म ना हो. व्हाट इज क्रोनी कैपिटलिज्म, दे से कैपिटलिज्म इज गुड बट क्रोनी कैपिटलिज्म इज बैड. कैसे जस्टिफाई, देखो कैपिटलिज्म इज बेसिकली इंश्योरिंग दैट द मार्केट इज वर्किंग ऑन इट्स ओन. दिस इज कैपिटलिज्म, दैट गवर्नमेंट हैज रोल्ड बैक, गवर्नमेंट पीछे चली गई, मार्केट आगे आ गई. मार्केट के आगे आने से क्या हुआ कि फैक्ट्रीज जो है वो प्राइवेट ओन्ड हो गई, इंडस्ट्रीज प्राइवेट ओन्ड हो गई, स्पेस प्राइवेट ओन्ड हो गया. अब वो स्पेस में प्राइवेट एंटरप्रेन्योर्स काम कर रहे हैं. कैपिटलिज्म इज ऑल अबाउट मिंटिंग प्रॉफिट्स. बट कैपिटलिज्म लाए क्यों थे हम, वाई द गवर्नमेंट रोल्ड बैक इन 1991, बिकॉज सो दैट कॉम्पिटिशन कैन बी क्रिएटेड एंड वेन एवर देर इज कॉम्पिटिशन बेटर सर्विसेज आर गिवन टू द पीपल. भाई पहले BSNL था तो कहते थे भाई साहब नहीं लगता BSNL, यही था. देन अल्टीमेटली एयरटेल आया, फिर जियो आया. तो दिस इज हाउ यू कैन सी कॉम्पिटिटिव स्पेस क्रिएट एंड पीपल गॉट वेरियस सर्विसेज और यू कैन से वेरी चीप सर्विसेज विद कॉम्पिटिशन. बट इन द एरा ऑफ कॉम्पिटिशन यूजली वॉट हैपन्स, गवर्नमेंट स्टार्ट प्रमोटिंग और गिविंग बेनिफिट्स टू जस्ट वन सिंगल कंपनी एंड दिस इज वेयर द आइडिया ऑफ क्रोनी कैपिटलिज्म कम्स इन. कि इन द नेम ऑफ कैपिटलिज्म गवर्नमेंट क्यों अलाई थी कैपिटलिज्म, जिससे कि स्पेस ओपन हो जाए, कोई भी आ सके, हर वो पर्सन जो स्पेक्ट्रम खरीद सकता है जिसपे 500-800 करोड़ वो टेलीकम्युनिकेशन कंपनी लगा ले. लेकिन अब क्या हो रहा है, गवर्नमेंट सिर्फ एक ही, हम नाम नहीं लिखेंगे यहाँ पे, दिस इज जस्ट फॉर अंडरस्टैंडिंग, क्योंकि 2020 का जो वो था इकोनॉमिक सर्वे था उसमें भी इसी के बारे में बात की गई थी कि कैपिटलिज्म के नाम पे क्रोनी कैपिटलिज्म प्रमोट नहीं हो, ये गवर्नमेंट का काफ़ी बड़ा ऑब्जेक्टिव है. ठीक है, सो दिस इज वेयर यू कैन सी इन द नेम ऑफ कैपिटलिज्म जब गवर्नमेंट एक ही कंपनी को बहुत ज़्यादा प्रमोट करने लग जाए और वही कंपनी उस स्पेस में दिखे, सो दैट इज कॉल्ड क्रोनी कैपिटलिज्म. अब दैट कैन बी इन लियो ऑफ समथिंग और नॉट इन लियो ऑफ समथिंग, कोई गारंटी नहीं है. गवर्नमेंट कुछ नहीं ले रही है, ठीक है, ए कंपनी से गवर्नमेंट कुछ नहीं ले रही है, लेकिन उसी को पूरा सेक्टर, सारे के सारे जो कॉन्ट्रैक्ट्स है उसी को दे रही है. तो हम ये बात नहीं कहेंगे कि हाँ कि उसमें करप्शन दिखना चाहिए, बट टेक्निकली दैट अमाउंट्स टू करप्शन ऑफ गवर्नेंस, क्योंकि उससे क्या हो रहा है, पब्लिक का लॉस हो रहा है. एक ही सेक्टर से मोनोपोलाइजेशन हो रही है. मोनोपोलाइजेशन को हटाने के लिए तो हम कैपिटलिज्म लाए थे और फिर से हम मोनोपोलाइजेशन कर रहे हैं. पहले गवर्नमेंट मोनोपोली थी, अब प्राइवेट सिंगल सेक्टर या सिंगल पर्सन मोनोपोली हो रही है. तो इधर वे गवर्नेंस में क्राइसिस आ रही है. ठीक है, तो गवर्नेंस जो है वो वैसे नहीं हो पा रहा जैसे होना चाहिए. अब क्या हुआ, एक जियो की मोनोपोली हो गई, बाकी सारी कंपनीज बंद हो गई, तो डुओपोली रह गई टेक्निकली, तीसरी कंपनी किसी काम की नहीं है, तो डुओपोली रह गई. अब डुओपोली में क्या हो रहा है, प्राइसेस रेस करे जा रहे हैं. जो प्राइस आज से डेढ़ साल पहले, एक साल पहले 150 रुपये पर मंथ था, अब वो 300 रुपये पर मंथ का रिचार्ज हो गया मिनिमम. सो दिस इज वेयर यू कैन सी दैट सर्विसेज जो नीचे आनी चाहिए विद द इन्वेंशन ऑफ टेक्नोलॉजी, कॉस्ट जो नीचे आनी चाहिए विद द इन्वेंशन ऑफ टेक्नोलॉजी, बिकॉज ऑफ द बैड गवर्नेंस ओवर हेयर, और देर इज नथिंग कॉल्ड बैड गवर्नेंस, बिकॉज ऑफ द मिस गवर्नेंस टर्म हम यूज करते हैं, मिस गवर्नेंस. बैड गवर्नेंस कुछ नहीं होता, क्योंकि गवर्नेंस पर से ही अच्छी चीज होती है. जब मैं वर्ड टर्म यूज करता हूँ ना गवर्नेंस, तो वो अपने आप में आपको एक पॉजिटिव एट्रीब्यूट देता है कि अरे ये तो पॉजिटिव टर्म है. बैड गवर्नेंस कुछ नहीं है, हम क्या यूज करेंगे, मिस गवर्नेंस. तो जब मिस गवर्नेंस हो रहा है उससे क्या हो रहा है, क्रोनी कैपिटलिज्म जो है वो बढ़ता जा रहा है. अभी एक सेक्टर में दिख रहा है, फिर माइनिंग में दिखेगा, फिर रियल एस्टेट में दिखेगा, फिर आपको सब जगह दिखेगा. तो उसको हम क्या कहेंगे उस टर्म को, मिस गवर्नेंस. और जब सब जगह ऐसा हो जाएगा, नहीं वो तो टर्म को नहीं कहेंगे, जब सब जगह मोनोपोली हो जाएगी सिंगल सेक्टर, सिंगल पर्सन की या सिंगल कंपनी की, तो उसको क्या कहेंगे, एग्जाम्पल में क्या कहेंगे उसको, क्रोनी कैपिटलिज्म तो पार्ट है. वो कौन सी टाइप होती है, ओलिगार्की. सो डेमोक्रेसी विल कन्वर्ट इंटू ओलिगार्की, जैसे रशिया में ओलिगार्क्स है. सो सिमिलरली क्या होगा, एक रियल एस्टेट बैरन है, एक टेलीकम्युनिकेशन बैरन है. सो दिस इज कॉल्ड, दिस काइंड ऑफ बैड गवर्नेंस और क्रोनी कैपिटलिज्म विल रिजल्ट इंटू ओलिगार्की. ठीक है, ये सारे टर्म्स इसलिए रिकॉल करा रहा हूँ क्योंकि काम आएंगे एग्जाम में लिखने के लिए. क्लियर हो गया. सो सेकेंड स्टेक होल्डर इज
द इंडस्ट्रीज स्मॉल स्केल इंडस्ट्रीज, ठीक है। अब जैसे स्मॉल स्केल इंडस्ट्रीज थी, कोविड में उन्होंने डिमांड किया कि हमारे पास लोन नहीं है, अब हमारे पास फैसिलिटीज नहीं है, हमारे पास पैसा नहीं है, तो सरकार ने पीएम स्वनिधि दे दिया उनको, ठीक है, या स्मॉल स्केल को नहीं देके स्ट्रीट वेंडर्स को दे दिया। स्मॉल स्केल के लिए अलग तरह की स्कीम्स निकाल दी हैं, कोविड पैकेज रिलीफ पैकेज में अलग स्कीम्स निकाल दी थी। तो ये होता है मार्केट का रोल। देन थर्ड इंपॉर्टेंट स्टेक होल्डर इन गवर्नेंस इज योर अदर इंस्टीट्यूशंस में आपके आएंगे सिविल सोसाइटी, एनजीओज, एसएचजी, इसको हम डिटेल में पढ़ेंगे, प्रेशर ग्रुप्स, रिलीजियस ऑर्गेनाइजेशंस। ये सारी ऑर्गेनाइजेशंस जो हैं वो इंश्योर करती हैं कि गवर्नेंस जो है वो हो या फिर लोगों के लिए बेनिफिट हो। अब रोल ऑफ स्टेक होल्डर यही हो गया कि टू इंश्योर दैट गवर्नेंस इज बेसिकली हैपनिंग। अब बात आ जाती है कि पॉलिसीज फॉर्मुलेट कैसे की जाती हैं, व्हाट इज द वे ऑफ फॉर्मुलेशन ऑफ पॉलिसी। क्या गवर्नमेंट खुद से पॉलिसी फॉर्मुलेट करती है या इन तीन स्टेक होल्डर्स, बाकी दो स्टेक होल्डर्स का कुछ इंपॉर्टेंट इसमें रोल रहता है। देखो एक प्रोसेस होता है दैट इज कॉल्ड द फीडबैक मैकेनिज्म। कोई पवेट का है यहाँ पे? दिस इज व्हाट इज कॉल्ड, यू कैन से पार्लियामेंट हो सकती है और लॉ मेकिंग अथॉरिटी हो सकती है। इसे ना पॉल साइंस में सिस्टम अप्रोच के नाम से भी जाना जाता है। सो व्हाट हैपेंस इज दैट वेरियस इनपुट्स विद रिगार्ड टू पॉलिसीज, वेरियस जो भी डिमांड्स होती हैं, दे गोज इनसाइड। इसमें क्या होता है, डिस्कशन होता है, डिबेट होता है, चर्निंग होती है। व्हाट कम्स आउट इज अ प्रॉपर पॉलिसी लॉ, देन दिस इज सेंट टू पब्लिक। अब ये क्या है पूरा का पूरा एटमॉस्फेयर, दिस इज कॉल्ड फीडबैक मैकेनिज्म, दिस इज कॉल्ड एनवायरनमेंट। ये जो हम देख रहे हैं यहां पे, इस एनवायरनमेंट में टेस्टिंग होती है, लोग इसको यूज करते हैं, इसमें कमियां निकालते हैं, फिर क्या करते हैं, फिर गवर्नमेंट के पास फीडबैक भेजते हैं। फीडबैक में जो भी पॉलिसी में इश्यूज होते हैं, जो भी पॉलिसी में क्राइसिस होती है, जो भी चेंजेस होने होते हैं, फिर गवर्नमेंट उस पर विचार करती है और फिर से उसको रिड्यू करती है, ठीक है। दिस इज इस टेबल को आप यूज कर सकते हो गवर्नेंस के आंसर्स में, जहां पे लगे वैलिड, हर जगह नहीं लगाना है। गेटिंग दिस, पॉलिसी फॉर्मुलेशन का प्रोसेस, इनपुट्स, चर्निंग ऑफ लॉज, और यू कैन से डिस्कशन, डिबेट, डिसीजंस, देन अल्टीमेटली कमिंग आउट ऑफ अ पॉलिसी एनवायरमेंट में पीपल टेस्ट इट, जैसे फार्म लॉ। वहां तो चलो इनपुट फैक्टर मिसिंग था, बट ठीक है, इनपुट लिया था लोगों से, फिर लॉ बना दिया। एनवायरमेंट में आके लोगों को क्लैरिटी नहीं आ रही थी, लॉ में इंप्लीमेंट नहीं हो पा रहा था, लोग खुश नहीं थे लॉ से, लॉ को या तो चेंज कर दिया या हटा दिया, वट एवर इज द सिनेरियो, ठीक है। दिस इज कॉल्ड सिस्टम अप्रोच, कि हाउ सिस्टम ऑफ गवर्नेंस और सिस्टम ऑफ पॉलिसी मेकिंग वर्क्स। गेटिंग दिस, तो ये जो तीनों हमने स्टेक होल्डर्स पढ़े, इन तीनों का रोल होता है इस तरह की पॉलिसीज को फाइन ट्यून करना एंड अल्टीमेटली इंप्लीमेंट करना। क्लियर हो गया, कोई डाउट? ठीक है, अब नेक्स्ट इज योर कैरेक्टरिस्टिक्स आ जाएंगी। क्या क्या कैरेक्टरिस्टिक्स होती है गवर्नेंस की? गवर्नेंस हैज टू बी इफेक्टिव, एफिशिएंट, ये कैरेक्टरिस्टिक्स आपको याद रखनी होंगी, लिखना पड़ेगा। इट हैज टू बी इफेक्टिव, इट हैज टू बी एफिशिएंट, देन इट हैज टू बी अकाउंटेबल, पीपल पार्टिसिपेशन इज नेसेसरी, रूल ऑफ लॉ इज देयर एंड ट्रांसपेरेंसी इज देयर, ठीक है। सो दीज आर द कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ गवर्नेंस। अब एक टर्म यूज करते हैं हम, गुड गवर्नेंस। व्हाट इज गुड गवर्नेंस? बिकॉज अभी मैंने आपसे कहा गवर्नेंस इटसेल्फ इज अ पॉजिटिव एट्रीब्यूट, देन व्हाट इज गुड गवर्नेंस? व्हेन द आइडियोलॉजी ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन और द पर्टिकुलर रिटन डॉक्यूमेंट और अ पर्टिकुलर आइडियोलॉजी विद व्हिच द गवर्नमेंट फंक्शंस इज प्रॉपरली इंप्लीमेंटेड ऑन ग्राउंड, देन वी कैन से दैट पर्टिकुलर थिंग और द वे ऑफ फंक्शनिंग कैन बी टर्म्ड एज गुड गवर्नेंस, व्हिच इंश्योर्स अकाउंटेबिलिटी, ट्रांसपेरेंसी and the concept of welfare state. But ultimately governance is also the same thing. No, but that should not turn into misgovernance. देखो technically there is no term called good governance. World Bank ने इसको 1991 में पहली बार use किया था, 92-93 के जो reforms worldwide हो रहे थे वहाँ पर term use किया था good governance. Because what was happening in the name of governance, देखा 1980s तक, specifically USSR की बात कर रहे थे वो लोग, तो स्पेसिफिक उन्होंने देखा जो कम्युनिस्ट नेशंस थे वहाँ पे इन द नेम ऑफ गवर्नेंस बहुत ही मिस गवर्नेंस हो रही थी। दे आर सेइंग कि दे आर गवर्निंग, बट यूएनडीपी के नॉर्म्स में, वर्ल्ड बैंक के नॉर्म्स में वो जो चीज़ थी वो गवर्नेंस नहीं थी, वो मिस गवर्नेंस थी, ठीक है। दैट वॉज इवन नॉट गवर्नेंस, वो गवर्नेंस ही नहीं थी।
दैट वॉज काइंड ऑफ डिक्टेटरशिप. लोग को गवर्न नहीं कर रहे थे, अपनी पॉलिसीज डिक्टेट कर रही थी वहाँ पे जो भी सरकार थी. तो इसलिए दे केम अप विद द आइडिया ऑफ गुड गवर्नेंस, कि ठीक है अगर आप इसे गवर्नेंस कहते हो ना, अगर आपका यही लेवल है तो देखो एक लेवल इसके ऊपर भी है, वो है गुड गवर्नेंस. तो एसेंशियली देर इज नथिंग कॉल्ड गुड गवर्नेंस बिकॉज गवर्नेंस पर से हैज़ टू बी गुड. वही गवर्नेंस है जिसमें तीनों स्टेक होल्डर्स इन्वॉल्व हैं, जिसमें क्लैरिटी, जिसमें सेवन कैरेक्टरिस्टिक्स इन्वॉल्व हैं, इफेक्टिवनेस है, एफिशिएंसी, अकाउंटेबिलिटी, पीपल्स पार्टिसिपेशन, रूल ऑफ लॉ इन्वॉल्व है. सो ऑटोमेटिकली दैट इज गवर्नेंस. मतलब एनीथिंग विच इज प्रो पीपल इज गुड इन नेचर. लेकिन अब जो उस समय का माहौल था, इसलिए एक टर्म लाया गया कि ठीक है ले लो भैया गुड गवर्नेंस, आपकी गवर्नेंस गुड नहीं है, अभी आपको गुड लेके आनी है. और फिर कुछ और नए कैरेक्टरिस्टिक्स दे दिए गए. बोले गुड गवर्नेंस वो होगी जो वेलफेयर ऑफ द पीपल के बारे में बात करेगी. आपकी गवर्नमेंट कर रही है, रशिया से पूछा, मतलब लोगों से पूछा, नहीं कर रही है. नॉर्थ कोरिया से पूछा, कर रही है, नहीं कर रही है. सेफ्टी नेट्स हैं आपके पास, क्या गवर्नमेंट आपको कुछ सेफ्टी पॉलिसीज देती है, सोशल सिक्योरिटी स्कीम्स देती है, नहीं देती है. इंस्टीट्यूशंस आपके वर्क कर रहे हैं स्ट्रेंथन्ड, नहीं काम कर रहे हैं. सो अल्टीमेटली आपकी कंट्री में गुड गवर्नेंस नहीं है. तो इस तरह से गवर्नेंस 2.0 को आप कह सकते हो कि गुड गवर्नेंस बन गया, जिसमें कुछ और कैरेक्टरिस्टिक्स ऐड कर दिए गए प्रीवियस से. हैं वर्ल्ड बैंक ने, UNDP वर्ल्ड बैंक दोनों के पेपर पब्लिश हुआ था. अब क्या हुआ एग्जैक्टली कि यहाँ पे कुछ चीज़ें ऐड कर दी. हमने क्या देखा, ये गवर्नेंस था कैरेक्टरिस्टिक्स और ये कैरेक्टरिस्टिक्स बन गई गुड गवर्नेंस की. सो दे आर सेइंग कि लुक योर पॉलिसीज आर, योर गवर्नेंस इज पार्टिसिपेटरी इन नेचर, पीपल आर पार्टिसिपेटिंग विद यू, येस वी आर पार्टिसिपेटिंग, यू आर अकाउंटेबल टू द पीपल, येस. फार्म लॉ अच्छे नहीं थे, सरकार को बोल के हटवा दिया, सरकार की अकाउंटेबिलिटी है यहाँ पे. ट्रांसपेरेंट, सरकार ने बता दिया कि हम तो MSP हटाना नहीं चाह रहे थे, हम उसको रिवैम्प करना चाह रहे थे. वी आर वेरी ट्रांसपेरेंट इन द नेचर, हमें पता था कैसे वर्क करेगा. रिस्पॉन्सिव, जैसे ही बहुत ज़्यादा ह्यू एंड क्राई हुआ गवर्नमेंट ने उसको विड्रॉ कर लिया. इक्विटेबल एंड इंक्लूसिव, इक्विटी बेस्ड मतलब सबका भला, सबका साथ, सबका विकास. इंक्लूसिव, इफेक्टिव एंड एफिशिएंट, रूल ऑफ लॉ, एंड देन अल्टीमेटली कंसेंसस ओरिएंटेड. गेटिंग दिस? तो दिस इज हाउ यू कैन सी दैट गवर्नेंस 2.0 कैन बी टर्म्ड एज गुड गवर्नेंस विद दोज एडेड फीचर्स. हमने क्या किया, ये फीचर्स उसमें ऐड कर दिए और हो गया ये गुड गवर्नेंस. क्लियर हो गया? अब बात आ जाती है कि क्राइसिस क्या है फिर, इश्यूज, ये डायमेंशंस है वैसे तो, क्या क्या पॉलिटिकल, लीगल, जुडिशियल, इकोनॉमिक, एडमिनिस्ट्रेटिव, स्लाइड्स मिल जाएंगी. देन उसके बाद इश्यूज इन इंडिया विद रिगार्ड टू गवर्नेंस. अब इश्यूज बताओ एक एक. अगर आपसे मल्टी फ्रंट पे इश्यूज पूछे जाए, हाउ यू आर गोइंग टू रिवैम द गवर्नेंस प्रोसेस इन इंडिया एंड व्हाट आर द इश्यूज दैट गवर्नेंस इन इंडिया इज फेसिंग राइट नाउ, कौन कौन से इश्यूज हैं? देन करप्शन. देखो इसको ब्रेक करो, पॉलिटिकल इश्यूज, लीगल इश्यूज, जुडिशियल इश्यूज, इकोनॉमिक इश्यूज, एडमिनिस्ट्रेटिव इश्यूज, वो जो हम रोज पढ़ते हैं. विद रिगार्ड टू पॉलिटिकल इश्यूज, लैक ऑफ रिस्पॉन्सिवनेस फ्रॉम द गवर्नमेंट, गवर्नमेंट कई बार रिस्पॉन्ड नहीं करती है विद द विल ऑफ, फॉर द विल ऑफ द डिमांड्स ऑफ द पीपल. देन अल्टीमेटली अकाउंटेबल नहीं है कई जगह, गवर्नमेंट में भी ट्रांसपेरेंसी मिसिंग है. लीगल के केस में जुडिशियल डिलेज हैं, ठीक है, जस्टिस डिलीवरी या तो मिल नहीं रही है या फिर डिलेड है. प्रॉब्लम सेम आएंगी तीनों जगह पे, प्रॉब्लम्स आएंगी कि रिस्पॉन्सिव नहीं है, ठीक है. देन जुडिशियल अगेन, लीगल जुडिशियल सेम हो सकता है. देन उसके बाद इकोनॉमिक विद रिगार्ड टू दी इन्फ्लेशन इन द कंट्री, गवर्नमेंट इज नॉट रिस्पॉन्डिंग, ठीक है. पावर्टी इज लाइक जॉबलेसनेस इज इंक्रीजिंग, रिस्पॉन्स नहीं है कोई गवर्नमेंट का, कोई पॉलिसी नहीं है गवर्नमेंट के पास. देन उसके बाद पावर्टी इज इंक्रीजिंग, मल्टी डायमेंशनल पावर्टी में पीछे जाते आ रहे हैं, उसमें कुछ खास हमारे पास रिस्पॉन्स नहीं है. एंड देन एडमिनिस्ट्रेटिव तो आपका हो गया, ट्रांसपेरेंसी नहीं है एंड अकाउंटेबिलिटी नहीं है, सेम रेंटेपिज्म है, ब्यूरोक्रेटिक माइंडसेट जो है वो बहुत ज़्यादा रिजिड है, रिजिडिटी ऑफ वर्क है, ठीक है. सो दिस इज रिजिडिटी ऑफ रूल्स है. सो दिस इज हाउ दीज आर द इशूज एंड हाउ टू एड्रेस देम. सो वेन एवर, देखो याद रखना, जब भी आपको कुछ एड्रेस करना है विद रिगार्ड टू द गवर्नेंस प्रोसेस, आप हमेशा चार फैक्टर्स हम उसको डिवाइड कर सकते हैं. स्टैचुटरी, दैट मीन्स रोल ऑफ लॉज, रूल्स, देन वेलफेयरिस्ट मेजर्स, रोल ऑफ स्कीम्स, सिटीजन चार्टर, एंड देन सोशल ऑडिट मैकेनिज्म, ठीक है. स्टैचुटरी में क्या क्या आ गया आपका? RTI एक तरह से, रिस्पॉन्सिव गवर्नेंस के लिए RTI हो गया, ट्रांसपेरेंसी के लिए RTI आ गया. देन वेलफेयरिज्म में नरेगा आ गया. देन सिटीजन चार्टर अपने आप में एक
सेटअप आ गया जो इंश्योर करता है रिस्पॉन्सिव गवर्नमेंट, ट्रांसपेरेंट गवर्नमेंट, एफिशिएंट गवर्नमेंट, इफेक्टिव गवर्नमेंट एट ब्यूरोक्रेटिक लेवल और दी वर्किंग ऑफ दी वेरियस इंस्टीट्यूशन. एंड देन सोशल ऑडिट एक अभी नया ऐड कर सकते हैं विद रिगार्ड टू दी ट्रांसपेरेंसी. सोशल ऑडिट पढ़ा था हमने, पढ़ लिया था पॉलिटी में. व्हाट इज सोशल ऑडिट? और बेटर कोई? व्हाट इज सोशल ऑडिट? अच्छा, कौन से सोशल ऑडिट का जो मैकेनिज्म है, सबसे पहले इंडिया में लाया था नरेगा, ठीक है. उसके बाद मेघालय ने एक लॉ पास किया 2019-2020 में, जिसमें सोशल ऑडिट को स्टैट्यूटरी स्टेटस दे दिया. सोशल ऑडिट कोई भी स्कीम जब क्लोज होगी, मतलब एनुअल उसका क्लोजर होगा, स्कीम के जो भी खर्चे हुए पूरे साल भर के, जो भी फंड्स आए, जितना फंड्स खर्च हुआ, पंचायत या जो भी उसकी गवर्निंग बॉडी है, जो भी उसकी इम्प्लीमेंटेशन एजेंसी है, जब वो अपना लेखा जोखा ऑडिट सबमिट करेगी तो उसके साथ एक सोशल ऑडिट भी सबमिट होगा, ठीक है. इट इज़ डिफरेंट फ्रॉम योर कॉमर्शियल ऑडिट, ठीक है, जो आपके कॉमर्स में ऑडिट होते हैं उससे डिफरेंट है. कॉमर्स ऑडिट इज ऑल अबाउट नंबर्स, है ना. 100 रुपये आए, 80 खर्च हुए, अकाउंट में 20 रुपये पड़े हैं, तो इसका मतलब सब ठीक है. वो जो CAG करके दे देती है, ठीक है. CAG ये नहीं देखते, जैसे CAG के केस में आता ना 2013 में कि लॉस हुआ है 1.5 लाख करोड़ तक का, लाइसेंसिंग पॉलिसी में, स्पेक्ट्रम पॉलिसी में लॉस हुआ है. तो बाद में जब CAG से पूछा कि कहाँ था वो लॉस, तो बोले वो प्रोस्पेक्टिव लॉस था. इतना पैसा और ज़्यादा कमाया जा सकता था स्पेक्ट्रम को हाई प्राइस पे बेच के. अब गवर्नमेंट तो चली गई थी, लेकिन बाद में गवर्नमेंट के लोगों ने बताया कि एक्स गवर्नमेंट ने कि भैया जब कोई स्पेक्ट्रम खरीद ही नहीं रहा था हमसे महंगे दामों में, तुम कैसे बेचते, हमें तो सस्ते में बेचना पड़ा. सो दिस इज बेसिकली कॉल्ड योर ऑडिट कमर्शियल. अब एक नया टर्म आता है सोशल ऑडिट, इसमें पीपल नहीं बोलेंगे, टर्म हम यूज करेंगे स्टेक होल्डर्स, बिकॉज इन दिस ऑल द स्टेक होल्डर्स आर इन्वॉल्व. दे आर द गवर्नमेंट फंक्शनरीज, दे आर द सिविल सोसाइटी एंड द बेनिफिशरीज, जिनको बेनिफिट मिला है. लेट अस से इन टर्म्स ऑफ नरेगा. नरेगा का सोशल ऑडिट कैसे होता है कि अभी जब बनोगे आप लोग ऑफिसर, आपको पता चलेगा कि लेट अस से मंथली आपको अकाउंट सबमिट करने हैं या एनुअल सबमिट करना है, तो उस दिन पंचायत लगेगी. पंचायत में गवर्नमेंट ऑफिशियल्स होंगे, दोज हु आर रिलेटेड टू नरेगा, योर BDO एंड अलाइक काइंड ऑफ पीपल. देन सिविल सोसाइटी के लोग होंगे आसपास, जो NGOs काम कर रही हैं वो होंगी. एंड देन वो लोग होंगे जिनको जॉब मिली है. तो ऑडिट कैसे किया जाएगा, सोशल ऑडिट ऐसे किया जाएगा कि लिस्ट पड़ी जाएगी कि आपने 200 लोगों को जॉब दिया. पंचायत का मस्टर रोल कहता है, सरपंच के पास जो मस्टर रोल होता है जिसमें नाम लिखा जाता है जिसको नौकरी मिली, 200 लोगों का नाम है, 200 लोगों को पूछा जाएगा, सबको बोला जाएगा हाथ खड़े करो आपको मिली, आपको मिली. हो गया क्रॉस चेक कि हाँ आपका नाम भी और आपको मिली भी जॉब. कितने रुपये मिले, इसमें लिखे 200 रुपये, तो पूछा जाएगा कितने मिले, वो बोलेगा 200 रुपये मिले. हो गया क्रॉस चेक. सिविल सोसाइटी से पूछा जाएगा आपने क्या क्या इनके लिए किया, ठीक है. लेटेस्ट से आपने कोई यहाँ पे लेकुना देखा, लेकुना देखा तो आपने उसको कैसे ओवरकम किया. गवर्नमेंट से पूछा जाएगा कि आप ये लोग आपके पास प्रॉब्लम्स लेके आए पूरे साल में, हाँ लेके आए. कितना आपने फंड एलोकेट किया था, इतना किया था. क्या आपने इनकी प्रॉब्लम सॉल्व करी, हाँ कर दी. नहीं करी तो क्यों नहीं करी, और करी तो कैसे करी. सो ये एक पूरा का पूरा जो फाइनल स्टेटमेंट बनेगा, दैट इज कॉल्ड सोशल ऑडिट, एंड दैट विल बी सबमिटेड टू दी मिनिस्ट्री या जो भी डिपार्टमेंट है उसके पास चला जाएगा. तो दो ऑडिट चलेगा, एक तो आपका हो गया कॉमर्शियल ऑडिट, जिसमें बताया 100 रुपये आए और 80 खर्च हुए और 20 रुपये अकाउंट में पड़े, हो गया ऑडिट. एक हुआ कि 80 खर्च तो हुए, लेकिन उस 80 से हुआ क्या, कोई चेंज हुआ सोसाइटी में, लोकल लेवल पे आपने जो 80 रुपीज़ स्पेंड किए वहाँ पे, डिड यू नोटिस एनी चेंज, डिड यू विटनेस एनी चेंज, पीपल गॉट एनी बेनिफिट आउट ऑफ इट. 80 रुपये खर्च करके लोगों को फायदा हुआ, नहीं हुआ. 80 रुपीज़ स्पेंड करके क्या आप क्रेडिबल इंफ्रास्ट्रक्चर या सस्टेनेबल इंफ्रास्ट्रक्चर बना पाए, नहीं बना पाए, तो अगली बार से फिर 200 रुपये खर्च करना. सो दिस इज हाउ यू कैन सी द डेवलपमेंट नीड्स ऑफ दैट पर्टिकुलर पंचायत कैन ऑल्सो बी फुलफिल्ड. सो दिस इज कॉल्ड द मैकेनिज्म ऑफ सोशल ऑडिट, ठीक है. टेक्निकली सेंट्रल गवर्नमेंट का कोई लॉ नहीं है जो सोशल ऑडिट को इंश्योर करता हो या फिर कंपल्सरी करता हो. सिर्फ नरेगा में एक कॉन्सेप्ट आया था सोशल ऑडिट, दैट एवरी अकाउंट ऑफ सोशल ऑडिट, एवरी अकाउंट ऑफ पंचायत ऑफ विद रिगार्ड टू नरेगा शैल हैव अ सोशल ऑडिट एनुअली. तो
नरेगा के लॉ में लिखा हुआ है, उसके एक्ट में लिखा है कि सालाना आपको एक सोशल ऑडिट अपनी स्कीम के पंचायत लेवल पे कराना है, ठीक है। तो अगर जितनी पंचायत हैं सब सोशल ऑडिट अपना अपना करेंगी। सिमिलरली ऑन द अदर साइड, इसलिए मेघालय ने क्या किया 20 जनवरी में एक लॉ लेके आती है और ये कहती है कि सोशल ऑडिट एक्ट ऑफ मेघालय, सोशल ऑडिट एक्ट उसका नाम है। और आइडिया इसमें यह है कि जितनी भी स्कीम्स हैं, सोशल सेक्टर स्कीम्स हैं, वो बिना सोशल ऑडिट हुए फाइनल क्लोजर उनका एनुअली नहीं होगा, ठीक है। तो ये इसमें अच्छा, ये क्यों बता रहा हूँ बात कि आपको कहीं पे सॉल्यूशन लिखने हैं विद रिगार्ड टू इम्प्रूविंग ऑफ द गवर्नेंस प्रोसेस, आप बता दो कि सोशल ऑडिट का लॉ होना नेसेसरी है कंट्री में। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया क्यों नहीं लाती इस लॉ को, जब ये प्रूवन है नरेगा में अच्छा वर्क कर रहा है, मेघालय से इम्प्लीमेंट कर चुकी है, तो स्टेट गवर्नमेंट इस तरह के लॉज क्यों नहीं लाती, इस तरह के मैकेनिज्म क्यों नहीं लाती? बिकॉज दीज काइंड ऑफ मैकेनिज्म विल इंश्योर ट्रांसपेरेंसी, अकाउंटेबिलिटी, रिस्पॉन्सिवनेस एंड पार्टिसिपेशन। ट्रांसपेरेंसी भी हो गई, अकाउंटेबिलिटी भी हो गई गवर्नमेंट की, लोगों का पार्टिसिपेशन भी हो गया, सिविल सोसाइटी भी साथ में जुड़ गई। सो दिस इज द बेस्ट मॉडल ऑफ इंश्योरिंग दैट ऑल द स्कीम्स, और यू कैन से सोशल वेलफेयर स्कीम्स आर इम्प्लीमेंटेड टू देयर इन देयर बेस्ट स्पिरिट। समझ में आ गई बात, ठीक है। सो दिस इज वॉट इज कॉल्ड सोशल ऑडिट एंड वाई सोशल ऑडिट इज इम्पॉर्टेंट विद रिगार्ड टू योर सोशल सेक्टर स्कीम्स। देन नेक्स्ट, अब यहां से आपके प्रहार के नोट्स हैं तो आपको कुछ लिखने की जरूरत नहीं, एवरीथिंग इज मेंशन्ड ओवर देयर। उसमें जो जो बोल्ड वाले पॉइंट्स हैं ना, बस वही पढ़ना, बाकी छोड़ देना, ये जो आपके देखने के लिए विजिबिलिटी के लिए रखे हैं मैंने इसमें। अब नाउ कम्स पब्लिक पॉलिसी। व्हाट इज पब्लिक पॉलिसी? कैन यू नेम एनी पब्लिक पॉलिसी, एग्जाम्पल ऑफ एनी पब्लिक पॉलिसी आप बता सकते हो क्या? ठीक है, और कोई पब्लिक पॉलिसी? अरे भी सिंपल है ना, सरकार जो भी काम करती है फॉर द बेनिफिट ऑफ पीपल उसे हम पॉलिसी कहते हैं, ठीक है। और क्योंकि वो पब्लिक के लिए करती है तो पब्लिक पॉलिसी बन जाती है। क्या कह रहा है ये? गवर्नमेंटल डिसीजन दैट आर द रिजल्ट ऑफ एफर्ट्स अंडरटेकन बाय द गवर्नमेंट टू अचीव स्पेसिफिक गोल्स एंड ऑब्जेक्टिव्स। ये रट लेना है डेफिनेशन, ये वहाँ लिख देना पब्लिक पॉलिसी की पूछी जाए तो। देन आइडिया क्या है? आइडिया ये है कि गवर्नमेंट इंश्योर करती है कि गवर्नेंस हो, इंटरवाइंडेड रहे आपके तीनों लेग्स, और अल्टीमेटली जो बेनिफिट है वो लोगों तक पहुंच पाए, वो होता है पब्लिक पॉलिसी। सो पब्लिक पॉलिसी हैपेंस टू बी वेरी इंपॉर्टेंट टूल फॉर द बेनिफिट ऑफ द पीपल। देन नेक्स्ट इज योर व्हाई दिस इज देन पॉलिसीज कैन बी ऑफ डिफरेंट काइंड्स। वन इज, अच्छा एक टर्म यूज होता है सब्सटैंटिव। What is exactly substantive? मैं एक टर्म यूज होता है substantive law and you have procedural law, हमने डिस्कस किया था, शायद किया हमने, आप लोगों ने कोई डाउट पूछा था क्या होता है substantive का मीनिंग क्या होता है? सब्सटेंस है ना, सब्सटेंस से टर्म आया substantive। ऐसा कोई भी पॉलिसी जो सब्सटेंस की बात करे, ओवरऑल बेनिफिट की बात करे, वो हम क्या बात करेंगे उसको हम बोलेंगे कि वो क्या है, सब्सटैंटिव है। जैसे कि वो बात करेगी वेलफेयर की, वो बात करेगी डेवलपमेंट की, वो बात करेगी होलिस्टिक डेवलपमेंट ऑफ सोसाइटी की, वो बात करेगी ओवरऑल, मतलब पावर्टी एलिवेशन भी हो जाए, देन उसके बाद हाउसिंग भी आ जाए, देन लोगों को एम्प्लॉयमेंट भी मिल जाए, लोगों को एजुकेशन भी मिल जाए, यानी आपके SDGs क्या है, सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स क्या है, एक तरह से सब्सटैंटिव पॉलिसीज हैं। These are the substantive policy because they want that human should be developed holistically. They should get the benefit in a holistic manner. तो ये होती हैं आपकी substantive policy, जिसमें education, employment सब कुछ आ जाएगा। Similarly, on the other side, you will have distributive policies. अब distributive policy by very name means that distribution of certain goods and services. किसी एक particular good और services के लिए जब government को लेके आना है तो वो क्या कहेगी? वो कहेगी कि ये डिस्ट्रीब्यूटिव पॉलिसी है, यानी सिर्फ हेल्थ केयर की बात कर रही है गवर्नमेंट और किसी की बात नहीं कर रही। यूनिवर्सल हेल्थ केयर फैसिलिटी क्या हो गई? एक तरह से डिस्ट्रीब्यूटिव हो गई, क्योंकि वो सिर्फ आपके हेल्थ पैरामीटर को देख रही है। सो दीज आर द डिफरेंट टाइप्स ऑफ पब्लिक पॉलिसी। देन द थर्ड वन इज रीडिस्ट्रीब्यूटिव पॉलिसी। वो डिस्ट्रीब्यूशन से आया, रीडिस्ट्रीब्यूशन कैसे हुआ, कैसे करेंगे? अच्छा रीडिस्ट्रीब्यूटिव करना हो तो डायरेक्ट, इनडायरेक्ट कोई भी टैक्स लगा लो, ठीक है। अगर हाँ
डायरेक्ट टैक्सेस इज मोर इंपॉर्टेंट, मतलब मोर रेलेवेंट. वाई? बिकॉज ओवर हेयर यू कैन आइडेंटिफाई कि ये रिचेस्ट ऑफ द लॉट है, इस पर सबसे ज़्यादा टैक्स लगाओ. और इससे टैक्स लगा के लेट अस से जितने भी ऐसी कॉर्पोरेट्स हैं जिनका 1 CR से ऊपर का टर्नओवर है, 10 CR से ऊपर का टर्नओवर है, ठीक है, उन पर सरकार क्या करे, 5% एडिशनल सेस लगा दे. अब उस सेस का क्या करे, उस सेस को किसी फंड में ले जाए. अब सेस यूजुअली इज फॉर स्पेसिफिक फंड्स दैट कैन बी रिडिस्ट्रीब्यूटिव और पॉवर्टी एलिवेशन सेस, समझ रहे हो, एक्स्ट्रा. भाई एक तो वो अपना इनकम टैक्स दे रहा है, उसके ऊपर उसको बोलो तुम्हें 5% तुम्हें और टैक्स देना है सरकार को, वो टैक्स नहीं है, वो सेस है. तो सेस कहाँ जाएगा, सेस हमेशा किसी एक ऑब्जेक्टिव के लिए लिया जाता है, ठीक है. अब आप उसका नाम रख दो पॉवर्टी एलिवेशन सेस, यानी उससे पता चला साल के एंड में 800 करोड़ रुपये सरकार के पास इकट्ठा हो गया. अब 800 करोड़ रुपये को आप 70 करोड़ जो EWS फैमिलीज हैं उनकी एक एनुअल इनकम बना दो, किसी को 5,000-6,000 जो भी बने, 2,000-1,500 एटलीस्ट कुछ तो जाएगा ना. सो दिस इज कॉल्ड रीडिस्ट्रीब्यूटिव. आइडिया इज वेयर यू वॉन्ट टू ब्रिंग द चेंज इन द सोसाइटी बाय इम्प्लीमेंटिंग सच पॉलिसीज विच रीडिस्ट्रीब्यूट द रिसोर्सेज ऑफ द नेशन. बिकॉज रिसोर्सेज के साथ क्या होता है, दे आर यूजली विद द इन द अपर इन द हैंड्स ऑफ द मोस्ट अफ्लुएंट पीपल. तो वहां से ले लिया और बाकियों में डिस्ट्रीब्यूट कर दिया. जैसे अभी हम एक पॉलिसी पढ़ेंगे, अर्बन लैंड मैनेजमेंट सीलिंग एक्ट आया था 1976 में, तो वो भी एक तरह से क्या कर रहा था कि जो रिच लैंड चंक्स थे, बड़े बड़े लैंड चंक्स थे रिच लोगों के पास, उन पर सीलिंग लगा रहा था कि आप इससे ज़्यादा लैंड चंक्स को होल्ड नहीं कर सकते, आपको ये लैंड पॉलिसी अपनी जो है, अपनी जो लैंड है आपको हमें देनी पड़ेगी. आईसी गोलकनाथ में भी तो यही हुआ था ना, पंजाब लैंड सीलिंग एक्ट, कि गोलकनाथ की जो 500 एकड़ के फार्म्स थे वो सरकार ने ले लिए और उसको रिडिस्ट्रीब्यूट करना था छोटे फार्मर्स में. सो दिस इज कॉल्ड रिडिस्ट्रीब्यूटिव पॉलिसी. ये हम शुरू से देख रहे हैं. लेट अस इफ दे आस्क यू द एग्जांपल ऑफ रिडिस्ट्रीब्यूटिव पॉलिसी, ऑल द लैंड सीलिंग एक्ट्स इन द कंट्री आर नथिंग बट द मॉडल्स ऑफ रिडिस्ट्रीब्यूटिव पॉलिसी. जितने भी लैंड सीलिंग एक्ट आए, चाहे वो अर्बन लैंड सीलिंग एक्ट है, स्टेट लैंड सीलिंग एक्ट है, ये सब का काम क्या था, रिडिस्ट्रीब्यूशन ऑफ लैंड रिसोर्सेज इन द कंट्री. क्लियर हो गया. देन उसके बाद कैपिटलाइजेशन, यहाँ पे गवर्नमेंट क्या करेगी, सिंपल सीधा जिसकी हम अभी बात कर रहे थे, कि सीधा कैपिटल इन्फ्यूज कर देगी. कैपिटलाइजेशन पॉलिसी, अब पीएम स्वनिधि दे रही है, ठीक है, या फिर मुद्रा योजना है. अब पीएम कह रहे हैं कि रख लो पैसे, अब हो सकता है उसको आप कहीं और भी इन्वेस्ट कर रहे हो, चेक नहीं करने आ रहे कि आपने इससे अपना जो आप स्ट्रीट वेंडिंग का काम कर रहे थे वही बढ़ाया, या आपने कुछ और नया कोई एंटरप्राइज स्टार्ट कर लिया. आइडिया है कि स्ट्रीट वेंडिंग के नाम पर आपको फंड्स मिल गए, तो ये क्या हो गया, कैपिटलाइजेशन पॉलिसी, वेयर गवर्नमेंट डायरेक्टली टेंड टू गिव्स मनी फॉर सर्टेन रीजंस. देन ऑब्वियसली यू हैव द रेगुलेटरी, इनका काम ही यही है कि रेगुलेशन करना. LIC, RBI, TRAI, ये सब क्या करेंगी, दीज आर कॉल्ड रेगुलेटरी अथॉरिटीज विच विल इंश्योर दैट द बेनिफिट ऑफ द पीपल इज हैपनिंग, ठीक है. तो ये सारी की सारी पॉलिसीज जो है ये इंपॉर्टेंट है. इनको वैसे देखो, अब इसमें इतना सारा पूछते नहीं आपसे, मतलब दिस इज वेरी थियोरेटिकल इन नेचर, लेकिन हाँ ये टर्म्स आपको यूज कर, वो आपसे ये नहीं पूछेंगे टाइप्स ऑफ पॉलिसीज, बिकॉज पबेट का पेपर नहीं है, गवर्नेंस का पेपर है. हाँ, ये टाइप ऑफ पॉलिसीज हम इसलिए पढ़ रहे हैं बिकॉज यू विल गेट टू नो कि ये जो पॉलिसी अब गवर्नमेंट ला रही है ये कौन से सेगमेंट को टारगेट कर रही है, कौन सी टाइप की आ रही है. तो आप उस पॉलिसी के बारे में वहां लिखते हुए ये एडिशनल वर्ड्स अगर लिख दोगे ना तो यू विल फेच एक्स्ट्रा मार्क्स. ये रीजन है इस टॉपिक का. क्लियर. देन कम्स योर नेचर, क्या होता है भाई पब्लिक पॉलिसी का, सबसे बड़ा है गोल ओरिएंटेड, गोल को पूरा करना. गोल क्या है यहाँ पे, सोसाइटल गोल, वेलफेयर स्टेट, एग्जैक्टली, बेनिफिट ऑफ द पीपल, सबका साथ सबका विकास, बार बार वही टर्म यूज होगा. देन कलेक्टिव एक्शंस टू बी टेकन, क्या क्या कलेक्टिव एक्शंस होंगे, हमने क्या देखे, 3 स्टेकहोल्डर्स हैं, तीनों स्टेकहोल्डर्स मिलकर काम करेंगे, ठीक है. NGOs का भी इंपॉर्टेंट रोल रहेगा, SHGs का भी रोल रहेगा, लोगों का भी रहेगा और सरकार का तो रहेगा ही रहेगा. देन अल्टीमेटली पॉजिटिव, कैसे पॉजिटिव होती है, व्हेन इट कम्स विल बेसिकली गिव द पॉजिटिव बेनिफिट्स ऑफ द सोसाइटी. कोई पॉजिटिव बताओ नेचर, पॉजिटिव सब बताएंगे, नेगेटिव बताओ कोई ऐसी पॉलिसी जो नेगेटिव रही हो. फार्म लॉस, ऐसे नहीं करो, गवर्नमेंट
मतलब कोई ऐसी पॉलिसी जिसका गोल जो है वो नेगेटिव ज्यादा रहा हो और पॉजिटिव कम रहा हो। पॉपुलेशन कंट्रोल पॉलिसी नेगेटिव ज़्यादा रहेगी, है ना। ऐसी कोई भी पॉलिसी जिसको गवर्नमेंट ठीक से इंप्लीमेंट नहीं कर पाएगी, जिसमें ह्यूमन क्राई ज़्यादा होगा, जिसमें ह्यूमन इन्वॉल्वमेंट इस तरह से होगा कि इधर या तो पॉपुलेशन कंट्रोल कर रहे हो, स्टरलाइजेशन कर रहे हो, ठीक है। सो दीज आर टर्म्ड एज नेगेटिव पॉलिसी, जिसमें गवर्नमेंट के एक्शंस ज़्यादा क्योस क्रिएट करेंगे रादर देन रिमेन इनएक्टिव। जब तक गवर्नमेंट पॉपुलेशन कंट्रोल की पॉलिसी नहीं ला रही है तब तक चीज़ें ठीक हैं। वी आर टूवर्ड स्टेबिलाइजेशन, हमने TFR के 2.1 के रेट को अचीव कर लिया सदर्न स्टेट्स में, और मतलब वैसे भी कर ही लिया हमने। अगर एवरेज देखोगे सदर्न में तो 1.6 1.7 पहुंच गया, नॉर्दर्न स्टेट्स में अभी हम 3 पे हैं, तो एवरेज हमारा 2.2 2.3 आ रहा है, यानी हम और एक डिकेड में आपको अब स्टेबलाइज दिखेगा भारत। ऐसे केस में एक पॉपुलेशन पॉलिसी लेके आना विल क्रिएट मोर मेस देन द सॉल्यूशन ऑफ द प्रॉब्लम, ठीक है। तो इस तरह से पॉजिटिव नेगेटिव हो गई। देन अल्टीमेटली कैरेक्टरिस्टिक क्या होता है, पब्लिक इंटरेस्ट इज द ओनली कैरेक्टरिस्टिक, इट हैज टू बी डायनेमिक। डायनेमिक मीन्स विद द चेंजिंग टाइम इट हैज टू चेंज। जैसे नरेगा के साथ, किसी भी पॉलिसी के साथ देख लो, डायनेमिक इन नेचर ही होगी। यूजुअली नरेगा के साथ क्या हो रहा है, कैसे हो रहा है, जैसे जैसे इन्फ्लेशन बढ़ता जा रहा है, नरेगा के रेट्स जो हैं वो स्टेट गवर्नमेंट को दे दिए कि आप अपने अकॉर्डिंग रिवाइज कर लो। नरेगा के केस में देर इज नो यूनिफॉर्म रेट, सेंट्रल गवर्नमेंट रेट डिसाइड नहीं करती है कि लेबर को कितना देना है पर डे का, दैट डिपेंड्स फ्रॉम स्टेट टू स्टेट, दैट डिपेंड्स फ्रॉम सीजन टू सीजन। अब उसमें ये कहा जाता है कि आप ये देख लो आपके यहाँ पे लीन सीजन कौन सा है। भाई हर स्टेट का अपना लीन सीजन होगा फार्मिंग का, आप अपने लीन सीजन के हिसाब से रेट डिसाइड कर लो। क्योंकि एक शिकायत कंप्लेंट पंचायत के एंड से ये भी आई थी, मार्केट के एंड से ये भी आई थी कि नरेगा के टाइम पे, मतलब मार्केट जब लेबर की नीड में होती है तो नरेगा भी तभी अपॉर्चुनिटी ओपन कर देती है, तो मार्केट में लेबर क्राइसिस हो जाती है। मतलब अभी सोइंग का सीजन है, कौन सा सीजन है, खारिफ, है ना, सोइंग का सीजन है। अब ऐसे में सोचो पंचायत वेल डिग करने की बात भी कर दे कि चलो चलो 200 रुपए मिलेंगे आओ कुआं खोदे, ऑलरेडी आपके पास लेबर क्रंच है क्योंकि आपको अभी फसल सो करनी है, और आप नरेगा ने भी ओपन अप कर दिया है अपने पेंडोरा बॉक्स को, तो क्या होगा, मार्केट में क्राइसिस हो जाएगी लेबर की। तो इसीलिए कहा जाता है कि ये सारी चीज़ें डायनेमिक होनी चाहिए, आप स्टेट लेवल अपने आप डिसाइड कर ले। इन फैक्ट पंचायत सब को पावर दे दी गई है कि आप डिसाइड करो कि 100 दिन वो कौन से होंगे। आपकी पंचायत के जो सबसे लीन 100 दिन होंगे ना, वो 100 दिन का रोजगार क्रिएट कर लो, क्योंकि बाकी 265 दिन वो मार्केट से पैसे कमा लेंगे। गेटिंग दिस, तो दिस इज कॉल्ड डायनेमिज्म, कि एक ऐसा मैकेनिज्म होता है जिसमें आप रिसोर्सेज का प्रॉपर यूटिलाइजेशन करते हैं, इफेक्टिव इम्प्लीमेंटेशन करते हैं। गेटिंग दिस, देन पब्लिक पॉलिसी फ्यूचर ओरिएंटेड होते हैं, ऑब्वियसली देर हैज़ टू बी अ फ्यूचर। एक भारत श्रेष्ठ भारत 2030 के SDGs को पूरा करना है, सो अकॉर्डिंगली विल इम्प्लीमेंट योर पॉलिसी। आपने देखो ना, मोदी जी जब भी कोई पॉलिसी बताते हैं तो कहते हैं इससे ये होगा, हमारा भारत यहाँ पहुँचेगा। सो दिस इज वॉट फ्यूचर ओरिएंटेड पॉलिसी हैज़ टू बी। देन पार्टिसिपेटरी एंड कंसल्टिव पॉलिसी मेकिंग प्रोसेस, मैं आपको पहले भी डिस्कस कर चुका हूँ आपके साथ, एजेंडा सेटिंग होगा, फिर उसके बाद पॉलिसी फॉर्मुलेशन होगा, फिर अडॉप्शन होगा, इम्प्लीमेंटेशन होगा, इवैल्यूएशन होगा, और फीडबैक के थ्रू वापस से सरकार के पास पॉलिसी आ जाएगी। दिस वॉज द प्रोसेस ऑफ पॉलिसी आई वॉज टॉकिंग अबाउट, ठीक है। देन इंडिया में कौन कौन सी पॉलिसीज रही हैं, ऑब्वियसली पॉलिसी मेकिंग का सबसे इंपॉर्टेंट काम किसके पास था, इट वॉज विद योर प्लानिंग कमीशन। प्लानिंग कमीशन के बाद अब किसके पास है, मिनिस्ट्रीज खुद भी कर रही हैं, नीति आयोग के थ्रू भी हो रहा है, ठीक है। पहले क्या होता था, यूजुअली ज़्यादा प्लान्स प्लानिंग कमीशन में आती थी, सेंट्रलाइज्ड फॉर्म थी, अब डिसेंट्रलाइज कर दिया गया, डिपेंडिंग अपॉन इफ़ यू हैव एनी रिक्वायरमेंट यू कैन मेक योर पॉलिसीज, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें बहुत ज़्यादा थ्योरेटिकल है। देन अचीवमेंट ऑफ प्लान, आज की क्लास थोड़ी थ्योरेटिकल रहेगी, कल से हम इंडिविजुअल टॉपिक्स पाएंगे। देन इकोनॉमिक इंफ्रास्ट्रक्चर ग्रोथ, सोशल इंफ्रास्ट्रक्चर, ये सारी चीज़ें क्या हैं, आपके अचीवमेंट्स हैं, ठीक है। तो अचीवमेंट्स यही होते हैं, अगर आप सेंसस के केस में देखेंगे तो पॉपुलेशन कंट्रोल भी हुआ, ग्रोथ रेट भी बढ़ा है, ये सारी चीज़ें। अनएम्प्लॉयमेंट डिस्पाइट ऑफ ऑल द पॉलिसीज, कुछ फ्लॉज भी रहे हैं, व्हाट आर द फ्लॉज, अनएम्प्लॉयमेंट कंट्रोल नहीं कर पाए हम लोग, पावर्टी कंट्रोल नहीं कर पाए, इनइक्वालिटी कंट्रोल नहीं कर पाए, ठीक है। देन अल्टीमेटली अगर आप देखेंगे डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ गुड्स प्रॉपरली नहीं हो पाया, ये सारे फ्लॉज रहे हैं इंडियन
पब्लिक पॉलिसी के साथ, इंडिया के डेवलपमेंट के साथ. स्मॉल स्केल इंडस्ट्रीज जो हैं उनको ज़्यादा बेनिफिट दिया, लेकिन अल्टीमेटली कैपिटल इंटेंसिव इंडस्ट्रीज जो इंडिया में नहीं बढ़ पाई, ना तो स्मॉल स्केल ग्रो हुई ना कैपिटल इंटेंसिव ग्रो हुई. देन एनुअल ग्रोथ, स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग, पर कैपिटल इनकम बहुत ज़्यादा नहीं बढ़ी है, स्लम्स बढ़े हैं. ठीक है, सोशल जस्टिस कर लिया, कर लिया. रीजन ऑफ स्लम्स क्या होता है? बस बेनिफिट्स ऑफ स्लम्स क्या होता है? अच्छा ये बताओ, कभी इंटरव्यू में पूछा जाए कि डू यू थिंक दैट स्लम्स हैव सर्टेन बेनिफिट्स? सर, जो मेट्रोपॉलिटन सिटीज वगैरह होती है, फॉर एग्जांपल अगर मैं दिल्ली या मुंबई की बात करूं, तो जो रिच एंड द क्राउड है उनके जो बाकी सर्विसेस नहीं बोलूंगा, जो घर के काम हो गए, जैसे क्लीनिंग हो गया, वॉशिंग हो गया, गार्डनिंग वगैरह हो गया, उसके लिए जो लेबर का इनपुट लगता है वो यहाँ से आता है. स्लम का सबसे बड़ा फैक्टर और बेनिफिट ये होता है, क्यों धारावी नहीं हटाते वो लोग? क्योंकि इट इज इन द मिडल ऑफ द सिटी, पूरी सिटी में, और वो चीप लेबर सप्लाई देता है पूरी सिटी को. ये स्लम्स का ना बेनिफिट भी देखा जाता है, बहुत सारी इंटरनेशनल स्टडीज़ आई हैं, उन्होंने देखा है कि स्लम्स बनते ही वहीं हैं जहाँ पे आसपास डिमांड होती है इंडस्ट्रीज़ में या आपके हाउस होल्ड्स में. और डिमांड इस तरह से होती है कि लोगों की सस्टेनेंस उस डिमांड से पूरी हो जाती है, तो फिर और लेकिन इतना पैसा नहीं कमा पाते कि वो कहीं दूर जाके रहें, तो दे प्रेफर स्टेइंग इन स्लम्स. इन फैक्ट देर इज़ अ कॉन्सेप्ट ऑफ, यू कैन से, कि स्लम्स को ना अब लोग वो नहीं मानने लगे हैं, डाउनग्रेडेड चीज़ नहीं है. दे आर हैप्पी लिविंग इन स्लम्स बिकॉज इट गिव्स देम एक्सेस टू द सिटी, इट गिव्स देम एक्सेस टू द एम्प्लॉयमेंट, इट गिव्स देम सस्टेनेंट अमाउंट ऑफ लिविंग. जितना सस्टेनेंस चाहिए, छत मिल गई, रोटी कपड़ा मकान मिल गया, पैसे आ गए पास में से. ठीक है, बांद्रा में के पास में स्लम है, आप वहाँ गए, मतलब कोई ड्राइवर है वहाँ पर, जॉब करी, 20,000 रुपये कमाया, स्लम में आके अपना रहा, टैक्सेस नहीं देने पड़ते, कोई टैक्स नहीं होता, हाउस टैक्स नहीं होता. सो अल्टीमेटली देखा जाता है कि अब ना एक स्टडी ने ये भी बताया था कि स्लम्स को लोग वो करने लगे हैं, मतलब दैट पहले तो ये था ओके था, अब पीपल की प्रेफरेंस बन गई है कि स्लम में रहने में कोई इशू नहीं है उनको. गेटिंग दिस? इनफैक्ट वो आप देखते हो बॉलीवुड की मूवीज़ में भी स्लम्स को कितना पोर्ट्रे किया जाता है, स्लम लिविंग इज़ नॉट अ बैड लिविंग. तो इस तरह से स्लम्स के बेनिफिट्स भी देखे जाते हैं. कभी पूछा जाए इंटरव्यू में तो बता देना कि स्लम्स अपने आप में ख़राब नहीं होते, ग्रोथ के इंजन होते हैं. स्मॉल स्केल इंडस्ट्रीज, टेलरिंग, कारपेंट्री, छोटे छोटे, देन योर दिस क्या कहते हैं, गार्बेज कलेक्शन. ठीक है, गार्बेज का छोटे छोटे जो गार्बेज आता है ना, जो आपका ये प्लास्टिक्स के केस में आता है, व्हाट वी से, मैं टर्म भूल गया, रिसाइकिल के लिए जो जाना होता है उसका सेग्रीगेशन हो जाता है वहाँ पे. ठीक है, स्क्रैप का काम, स्क्रैप करने वाले है ना, स्क्रैप का काम करने वाले बहुत है. तो इस तरह से स्लम्स के बेनिफिट्स भी देखे जाते हैं इकोनॉमी में. देन ऑब्वियसली लेकुनाज इन पब्लिक पॉलिसी, क्या सबसे बड़ा है? ओवर सेंट्रलाइजेशन. देन उसके बाद असेसमेंट पॉलिसीज आर ऑलमोस्ट मिसिंग और फेलिंग, असेसमेंट होता ही नहीं है डेटा एनालिसिस का, इसीलिए तो कहा गया मिड टर्म रिव्यू किया करो विद योर बजट, है ना. आप साल के एक बार पैसा देते हो, उसका लास्ट में आप हिसाब लेते हो, आप उसका मिड टर्म रिव्यू किया करो, जिसको हम क्या टर्म यूज़ करते हैं, आउटकम बजटिंग. पढ़ा है? व्हाट इज आउटकम बजटिंग? पवेट का कौन है यहाँ पे? ये तो वैसे पॉलिटी उसमें ही पढ़ा होगा ना, पॉलिटी में तो नहीं है, इन और इकोनॉमी पढ़ा होगा ना. क्या है बताओ? ठीक है ना. सो आउटकम बेसिकली देखो क्या होता है, आप ये देखते हो कि जो फंड्स है ना स्कीम में हर साल ऊपर नीचे होते हैं. जैसे मनरेगा के फंड्स अभी कुछ टाइम से कम करते जा रहे हैं, इनफैक्ट बीच में बढ़ाया था 2016-17 में, क्या हुआ जब एम्प्लॉयमेंट की नेसेसिटी थी तो फंड्स बढ़ा दिए. 14-15 में ऑलरेडी बहुत एम्प्लॉयमेंट था क्योंकि रियल एस्टेट सेक्टर ठीक चल रहा था, क्राइसिस इतनी नहीं थी. 16-17 में थोड़ा सा स्लोडाउन आया, FPIs जो हैं वो मार्केट से पैसा निकालने लगे, FDIs कम होने लगी, इंडस्ट्रियलाइजेशन थोड़ा पेस रुक गया 2-3 साल. तो गवर्नमेंट ने क्या किया, आउटकम बजटिंग देखी कि नरेगा से बेनिफिट हो रहा था, नरेगा में फिर से फंड्स इन्फ्यूज़ करने शुरू कर दिए. 19 में फिर कम कर दिए, 20 में जैसे ही गवर्नमेंट ने देखा कोविड आया, नरेगा में फिर से नए फंड्स इन्फ्यूज कर दिए. सो दिस इज कॉल्ड विद द आउटकम. आपकी स्कीम जो दे रही है उस हिसाब से आप अपने रिसोर्सेज को प्लान करते रहो. ठीक है, इसके लिए ये इंश्योर हो जाता है कि आप हर साल एक जैसा फंड नहीं दे रहे. इवन इफ
परफॉर्मेंस हो रही है या नहीं हो रही। इसे परफॉर्मेंस बेस्ड बजटिंग भी कह सकते हैं कि डिपेंडिंग ऑन द परफॉर्मेंस आप वैसा कर सकते हो। भारत में प्रॉब्लम क्या, लेकुना इज द मेजर लेकुना इज बिकॉज यू डोंट हैव द डेटा, या डेटा तो है पर असेसमेंट नहीं है। यू डोंट हैव स्टैटिस्टिशियंस, इस तरह के स्टैटिस्टिशियंस गवर्नमेंट के पास है ही नहीं। छोटी सी मिनिस्ट्री है मोस्पी, उसके पास छोटा सा ऑफिस है बस, उसके पास स्टाफ ही नहीं है अभी तक तो। इनफैक्ट उसमें जो मिनिस्टर पहले होते थे जो उसमें उनको बिठाया जाता था, दैट वाज योर सिविल सर्वेंट ओनली, एक रिटायर्ड सिविल टीसी अनंत थे, ठीक है, वाज अ स्टैटिस्टिशियन एज वेल। लेकिन वो एक ऐसी मिनिस्ट्री जिस पर सरकार सबसे कम ध्यान देती है, जिस पर इतनी बड़ी कंट्री में सबसे ज़्यादा ध्यान होना चाहिए, उसके पास सबसे कम बजट जाता है। MOSPI कभी देखा न्यूज़ में कौन है MOSPI मिनिस्टर? सुना भी नहीं, शंट पोस्ट है, जिसे कुछ नहीं देना उसे उठा के MOSPI दे दो, ठीक है। सो दिस इज वेयर यू कैन सी दैट डेटा का एनालिसिस असेसमेंट इतना खराब है इतनी बड़ी कंट्री में, तो आप कैसे बजट अपने ठीक कर पाओगे या फिर आउटकम्स ला पाओगे। यू नीड टू इवैल्यूएट योर एक्शंस टू इंश्योर फ्यूचर ओरिएंटेड ग्रोथ। देन पॉलिटिकली मोटिवेटेड पॉलिसीज, ऑब्वियसली लोगों ने ह्यूमन क्राई किया तो फार्म बिल हटा लिए, कुछ लोगों ने कोई पॉलिसी मांगी तो दे दी। आइडिया इज बेसिकली डिपेंडिंग अपॉन विनिंग द इलेक्शंस, बिकॉज आपकी कंट्री में ना पॉलिसी एजेंडा या पॉलिसी सेटिंग इज मोर अबाउट विनिंग द इलेक्शंस रादर देन डूइंग पब्लिक वेलफेयर। आइडिया यहाँ पे क्या है, इलेक्शन प्रोसेस जीतना, पब्लिक वेलफेयर सेकेंडरी है। इसलिए बड़ा प्रॉब्लम हो जाता है भारत जैसी कंट्री के साथ। गवर्नमेंट नॉन एनजीओस का पार्टिसिपेशन बिल्कुल नहीं है। इनफैक्ट जब एनजीओ देखेंगे पढ़ेंगे तो हम एक बड़ा डेटा सेट देखेंगे विद रिगार्ड टू एनजीओ, जो ये बताता है कि कंट्री में लगभग 60-65% एनजीओस जो हैं वो नेम से क्लियर की गई हैं। दे आर ओनली फॉर लॉन्ड्रिंग द मनी, सिर्फ मनी लॉन्ड्रिंग के पर्पस के लिए यूज़ की जाती हैं। उनका ग्राउंड लेवल रियलिटी से कोई लेना देना नहीं है। दे डोंट वर्क फॉर दी ग्राउंड लेवल रियलिटी, दे आर जस्ट वर्किंग ऑन पेपर। बड़ी बड़ी एनजीओस हैं, बड़े बड़े फंड्स आते हैं, ढूंढने जाओ तो कहीं गली में छोटा सा ऑफिस है 4th फ्लोर पे, ठीक है, वहाँ कोई नहीं बैठा होता, एक ऑफिस बॉय बैठा होता है, कहता मुझे कुछ नहीं पता, बोर्ड लगा होता है एनजीओ का बस वहाँ। लेकिन फंड्स जो है वो चैनलाइज हो रहे हैं टाइम एंड अगेन, उसको हम पढ़ेंगे आगे। सो लैक ऑफ नॉन गवर्नमेंटल पार्टिसिपेशन एंड इन्फॉर्म डिबेट्स, देर इज हार्डली एनी इन्फॉर्म डिबेट। अभी तो आप देख ही रहे हो डिबेट कहाँ जाती है, ठीक है, विद रिगार्ड टू योर सोशल मीडिया। देन प्रायोरिटी ऑफ पॉलिसी मेकिंग इज बेसिकली आपका यहाँ पे सिस्टमैटिक इंटीग्रेशन नहीं है किसी भी तरह का। जैसे कि पॉलिसी मेकिंग की बात करें, वेन यू नो यू हैव टू प्लान, आपको पता है कि ग्रोथ हो रही है दिल्ली में, ठीक है, अब दिल्ली की जो ग्रोथ थी अर्बनाइजेशन ऑफ 1990s इज गोइंग टू हैव सम काइंड ऑफ परकोलेटिंग इफेक्ट्स ऑन दी सराउंडिंग एरियाज ऑफ NCR, होना था। सबसे पहले जो दिल्ली की ग्रोथ आउटबर्स्ट हुआ वो दिल्ली में सबसे पहले उसने क्रॉस किया यमुना, यमुना क्रॉस करके लक्ष्मीनगर वाले एरिया में पहुंची ग्रोथ ऑन द ईस्टर्न साइड ऑफ द दिल्ली। वो सही टाइम था दिल्ली गवर्नमेंट और या सो कॉल्ड उस समय सेंट्रल गवर्नमेंट एंड यूपी गवर्नमेंट को कोऑर्डिनेट करने का और गाजियाबाद को एक प्रॉपर टाउन डेवलप करने का विद ऑल यू कैन से एमिनिटीज, ट्रांसपोर्टेशन, ठीक है, सस्टेनेबल डेवलपमेंट काइंड ऑफ थिंग, रोड्स, नेटवर्क ऑफ रोड्स, नेटवर्क ऑफ ट्रांसपोर्ट। उससे क्या होता है दिल्ली का जो बर्डन कम हो जाता। दोनों ने आपस में कोई कोऑर्डिनेशन नहीं किया, लोग अपने आप जाके एग्रीकल्चर लैंड खरीदने लग गए और गाजियाबाद में घर बनाने लग गए। गाजियाबाद एक ऐसा टाउन है, मतलब ऐसे इंडिया में बहुत सारे हैं, सेटेलाइट टाउन है जो अर्बन मेस का पार्ट रहा, अभी भी है। पहले लोग आए फिर इंफ्रास्ट्रक्चर आया। अच्छा लोग आ गए तो चलो टेम्पू भी चल जाएगा, अब थोड़े दिन हो गए चलो एक काम करते हैं बस सर्विस स्टार्ट कर देते हैं, अब लोग बहुत ज़्यादा हो गए तो मेट्रो कंस्ट्रक्ट करनी स्टार्ट करी, 10 साल लगे बनने में। बाय द टाइम मेट्रो कंस्ट्रक्ट हुई लोगों के पास पर्सनल व्हीकल्स इतने ज़्यादा आ गए तो व्हीकुलर ट्रैफिक बढ़ गया लेकिन रोड्स नैरो हैं, तभी एक रीज़न है वो मेस है। ऑन द अदर साइड ये बात गवर्नमेंट को समझ में आ गई थी 2000 में, इसलिए दिल्ली गवर्नमेंट, तब तक दिल्ली की गवर्नमेंट एस्टैब्लिश हो चुकी थी, NCT थी, दिल्ली गवर्नमेंट ने और नोएडा अथॉरिटी ने मिलके, तभी उसका नाम है न्यू ओखला इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट अथॉरिटी, इट वॉज इंडस्ट्रियल एरिया, मिलके कोऑर्डिनेशन किया और बोले नोएडा को प्लांट बनाएंगे। तो पहले रोड्स बनी, रोड्स के दोनों तरफ फिर प्लॉट्स बने। यहाँ क्या होता था, पहले लोगों के प्लॉट्स बने और जो जगह बच गई उसमें से रोड निकल गई। जैसे आपके रंजीत नगर वाले एरियाज आपने देखे होंगे ना, जितने भी ओरन का भी यही हाल है, चलो ओरन तो फिर भी ठीक था, बाकी आसपास देखोगे पटेल नगर साइड तो पहले लोग रहने लगे फिर जो जगह बच गई प्लॉट के आगे से उसको रोड दे दिया कि चलो अब ये रोड हो गई। तो फिर ऐसे में क्या होगा, विद द ग्रोइंग पॉपुलेशन यू विल सी द मेस। सो अल्टीमेटली दिस इज वेयर अर्बनाइजेशन, अर्बन मेस, ये पेपर GS Paper 1 में भी एक एग्जांपल आप देख सकते हो, केस स्टडी ऑफ गाजियाबाद एंड नोएडा, इस पर एक पूरा स्टडी हुई थी जिसने बताया कैसे एक अर्बन मेस बना और कैसे एक सेटेलाइट टाउन बना, ये डिफरेंस है।
ठीक है. सो अल्टीमेटली कोऑर्डिनेशन इतना वीक हो जाता है एडमिनिस्ट्रेटिव मशीनरीज के साथ, तो अल्टीमेटली द पब्लिक पॉलिसी गेट्स फेल्ड. फेलियर बहुत हाई रहता है, फेलियर रेट ऑफ पॉलिसीज इज वेरी हाई इन इंडिया, कि पॉलिसीज बाउंड टू फेल. वो बनती ही ऐसे है कि वो फेल होगी, बाय चांस वो बच जाती है, और बिकॉज ऑफ द पब्लिक डिमांड, बिकॉज ऑफ द पॉपुलेशन साइज, पॉलिसीज सेल कर जाती है, एंड बिकॉज ऑफ द एक्सेप्टेंस. हमारे यहाँ वो जो चलता है वाला एटीट्यूड है ना करप्शन को लेके, एक्सेप्टेंस है, वी हैव द एक्सेप्टेंस विद द, देयर इज अ करप्शन हैज बिकम पार्ट ऑफ आवर कल्चर, तो वी आर एक्सेप्टिंग इट, कि चलो कोई बात नहीं, अगर मेरे 100 रुपये बनते थे और पंचायत ने मुझे 80 रुपये दिए तो कोई दिक्कत नहीं, इतना तो बीच 20 रुपये तो सरपंच के बनते हैं बीच में. गेटिंग दिस? सो दिस एक्सेप्टेंस इज ऑल्सो बेसिकली वन ऑफ द मोस्ट इंपॉर्टेंट लेकुना. इसे हम कहते हैं बिहेवियरल सिस्टम. जो लोगों का बिहेवियर है दैट दे हैव एक्सेप्टेड दिस होल क्राइसिस. देन अल्टीमेटली डिलीवरी एजेंसीज के पास स्किल्स नहीं है, एज यू कैन सी. जो भी अब पंचायत के साथ हमने देखा 3F का प्रॉब्लम, नरेगा कुड हैव बीन बेटर इफ सरपंच वुड हैव गॉट द राइट नॉलेज ऑफ डेवलपमेंट. अब सरपंच को पता ही नहीं कि वेल बनाना है, स्ट्रीम बनानी है, क्या बनाना है, फंड्स नहीं है. सो देर इज अ क्राइसिस विद रिगार्ड टू द ऑपरेशनल स्किल्स जो भी उस स्कीम को मैनेज कर रहे हैं. यही प्रॉब्लम आती है नेशनल हेल्थ मिशन के साथ, कि अब जो ट्रेंड आपके पास आशा वर्कर्स हैं उनके साथ प्रॉब्लम क्या, उनकी सैलरीज इतनी कम है कि कोई आशा वर्कर बनना नहीं चाहता. फिर कम सैलरी में वही ज्वाइन करेगा जिसपे स्किल नहीं होगी. काम आप देख रहे हो विद एज समथिंग कंपेयर टू अ डॉक्टर, अ हाईली स्किल्ड जॉब, और सैलरी इज लेस देन अ पियोन. एक 12 घंटे का गार्ड भी इससे ज़्यादा सैलरी अर्न कर लेता है सिटीज़ में, ठीक है. सो वॉट दे विल डू, दे विल रन टू सिटीज, दे विल वर्क इन योर इंडस्ट्रीज, दे विल गेट 10,000-11,000 रुपीज पर मंथ, बेसिक सस्टेनेंस हो जाएगी. आशा वर्कर रह के 4,000 रुपये मिलता है तो क्या होगा उसमें, ठीक है. दोज हु कैन नॉट गो टू सिटीज ओनली दे विल प्रीफर सच काइंड ऑफ जॉब. तो ये क्या है, सेकेंडरी इन नेचर हो गया. तो स्किल्स नहीं है, जो भी पॉलिसीज इंप्लीमेंट कर रहे हैं करप्शन है. रेंट सीकिंग बाय एडमिनिस्ट्रेशन, वॉट इज रेंट सीकिंग? डेविड रिकार्डो की एक थ्योरी है इकोनॉमी में, रेंट सीकिंग अप्रोच. फॉर एग्जाम्पल अगर कोई एक नया बिजनेस एस्टेब्लिश कर रहा है तो उसको बिजनेस एस्टेब्लिश करने के लिए बड़े बड़े अमाउंट ऑफ ये करप्शन के एक अमाउंट देने पड़ते हैं. रेंट सीकिंग इज, हाँ ठीक है. तो जब भी फिर उनका बिजनेस एक बार एस्टेब्लिश हो जाएगा तो जो लॉस उनका हुआ है या जो एक्स्ट्रा फंड्स उनके लगे हैं एज अ मतलब क्या बोलते हैं प्राइम देने में, तो वो पर्टिकुलर चीज फिर वो लोग कस्टमर से ले लेते हैं दोबारा, मतलब कि इनिशियल कॉस्ट में वगैरह ऐड करके, तो उसको रेंट सीकिंग बिहेवियर होता है. ठीक है, परफेक्ट. अरे एक मिनट, भूलेंगे ना पीछे पानी भेज देंगे, उनको बोलना पानी दे देंगे. वैसे मैं मैसेज किया वो देख नहीं रहा है. डेविड रिकार्डो का सिनेरियो है रेंट सीकिंग अप्रोच. इसको ना बहुत ज़्यादा यूज़ किया जाता है इन योर करप्शन. रेंट सीकिंग इज बेसिकली, लेट अस से यू डोंट एनी रिसोर्सेज, यू डोंट हैव, आपने कोई रिसोर्स ओन नहीं किया, you haven't invested any amount, any money, any skill, yet you are seeking returns. This is called rent seeking theory. मतलब let us say, ये मेरी land है, ठीक है, यहाँ पे lake है land के बराबर में. अब ये क्या है, ये natural है. अब लोगों को cross करना है इस particular, क्योंकि वो cross नहीं कर पा रहे, और मेरी ही land एक ऐसा patch है जो उनको accessibility दे रही है इस lake की. तो मैं क्या करूँगा, मैं यहाँ पे बोर्ड लगा दूंगा, लेक से पानी भरने के लिए 100 रुपये देना होगा. ये 17th सेंचुरी की अप्रोच आई थी, उसमें वो ये कहते थे कि जो कैपिटलिस्ट क्लास होती है वो करती कुछ नहीं है, वो नेचुरल रिसोर्सेज किसके होते हैं, सबके होते हैं टेक्निकली. दोज हु आर लिविंग इन इंडिया, दिस लेक बिलोंग टू एवरी वन टेक्निकली, उसकी तो है नहीं, मैन मेड नहीं है, नेचुरल है. तो वो 17th सेंचुरी में ये कहते हैं जब इंडस्ट्रियलाइजेशन आया कि जो कैपिटलिस्ट क्लास थी उन्होंने क्या किया, नेचुरल रिसोर्सेज को ओवर पावर कर लिया, उसको कब्जा लिया. अब उस नेचुरल रिसोर्स को और लोगों को यूज करने के लिए उनसे रेंट लेते हैं, उनसे एक पैसा डिमांड करते हैं. सो दिस इज कॉल्ड रेंट सीकिंग, जो ओवर द टाइम हमारी ब्यूरोक्रेसी में करप्शन के नाम से जानने लगी. अब इंडस्ट्री मेरी, इन्वेस्टमेंट मेरा, लॉस होगा मेरा, ठीक है, प्रॉफिट होगा मेरा. लाइसेंस लेने जाऊं तो मेरे से वो क्या बोलता है कि अरे 1 करोड़ की इंडस्ट्री लगा रहे हो, 20-100 करोड़ कमाओगे, मुझे 10 लाख नहीं दे सकते लाइसेंसिंग के. गेटिंग दिस? अब जैसे इंपोर्ट एक्सपोर्ट लाइसेंस आता था,
मतलब अप्लाई करो तो इंपोर्ट एक्सपोर्ट लाइसेंस आता, अब तो चीज़ें बदल चुकी हैं। जब मुझे याद है हमारे यहाँ पे हमारे बिजनेस में यही है, तो हमने अप्लाई किया 1996-97 में, तो पोस्टमैन आया इंपोर्ट एक्सपोर्ट लाइसेंस लिए। उस समय पोस्टमैन आ जा पोस्टमैन आता था तो बड़ी अच्छी बात होती थी कि एटलीस्ट वो खुद से आ गया, आपको उसके हाथ नहीं जोड़ने पड़े। डाक खो गई आपकी, पोस्ट खो गई, जाओ ढूंढते रहो। तो पोस्टमैन वॉज द ओनली पर्सन जिसके पैर छूने पड़ते थे कि सर दे जाना, उसको भी सर बोलते थे। तो देन ही केम अप वन डे कि आपका इंपोर्ट लाइसेंस आ गया। मैं बोल के आया था कि भैया आ जाए तो देने आना, प्लीज़ दे जाना, बहुत ज़रूरी लाइसेंस है। तो देन लेके आया तो मैंने उसे एनवलप लिया, मैंने थैंक यू बोला, बोला भैया पैसे। मैंने कहा तो फ्री डिलीवरी है ना, मतलब जिसने पोस्टेज की है उसने पैसे दिए होंगे ना पोस्ट डिपार्टमेंट को। बोला अरे इस 500 रुपये अगर दे दोगे इसके आप मेरे को तो आपका क्या चला जाएगा, इस इंपोर्ट लाइसेंस से आप करोड़पति बनोगे, आप कल बड़ा बिजनेस करोगे, इंपोर्ट एक्सपोर्ट करोगे। एंड ही टुक 500 रुपीज़। रेंट सीकिंग बिहेवियर, तो ये जो रेंट सीकिंग बिहेवियर है ना ब्यूरोक्रेसी का, दैट इज़ बेसिकली वो उसकी देख रहे हो समझ, कि 500 रुपये मुझे दे दोगे तो क्या चला जाएगा, आपको मैंने इंपोर्ट लाइसेंस हाथ में दिया आके, आप इसे इंपोर्ट एक्सपोर्ट करोगे तो बड़े बनोगे है ना, अंबानी बनोगे, तो आप मुझे अभी 500 रुपये दे दो, आपका क्या जा रहा है इसमें। सो अल्टीमेटली ही वॉज डूइंग हिज ड्यूटी, भाई पोस्ट डिलीवर करना उसकी ड्यूटी है, डिलीवरिंग पोस्ट एट राइट टाइम टू राइट पर्सन राइट प्लेस ड्यूटी है, ही वॉज डूइंग हिज ड्यूटी, येट ही वॉज सीकिंग सम रिटर्न। वाई? बिकॉज आई माइट अर्न समथिंग। तो दिस इज कॉल्ड रेंट सीकिंग। ये एक बहुत बड़ा क्राइसिस है और इसी को हम करप्शन से लिंक करते हैं। दिस रेंट सीकिंग बिहेवियर रिजल्ट्स इनटू करप्शन। यही रेंट सीकिंग बिहेवियर जो है करप्शन को लेके आता है। क्लियर? ठीक है। देन अल्टीमेटली पीपल्स लैक ऑफ नॉलेज अबाउट द डिटेल्स। हमें पता ही नहीं हमारे एंटाइटलमेंट्स क्या हैं। जैसे अब एग्जैक्टली दिस हैपेंस इन योर केस ऑफ पासपोर्ट वेरिफिकेशन एज वेल। अगर आप यूपी बिहार कहीं पे भी पासपोर्ट वेरिफिकेशन करा रहे हो तो इट इज मैंडेटरी टू गिव द मनी। टेक्निकली इट वुड हैव बीन अ मैंडेट इन दिल्ली एज वेल, बट दिल्ली गवर्नमेंट ने क्या किया, जब आपके पास पासपोर्ट वेरिफिकेशन कोई भी कॉन्स्टेबल लेके आता है तो उस फॉर्म पे हर जगह स्टैंप लिखी होती है कि ये सत्यापन, दिस वेरिफिकेशन प्रोसेस इज फ्री ऑफ कॉस्ट, डू नॉट पे एनी मनी। उस पर स्टैंप लग के आती है, दिल्ली पुलिस अपनी स्टैंप लगाती है उस फॉर्म पे पासपोर्ट डिपार्टमेंट के। ठीक है, लेकिन लोगों क्या नॉलेज नहीं है कि वो लोग कहते हैं कि वेरिफिकेशन। एक बार मैंने पूछा कि आई बिलोंग टू उत्तर प्रदेश, अब मैं वहाँ गया डिस्पाइट ऑफ स्टडिंग एवरीथिंग डिस्पाइट ऑफ टीचिंग, मैंने जाके पूछा किस बात के पैसे दूँ, बोला वेरिफिकेशन रिपोर्ट भर के भेजेंगे आप, ड्यूटी है हमारी, देने पड़ेंगे पैसे, आई हैड टू गिव। सो पीपल्स लैक ऑफ नॉलेज। अच्छा चलो मुझे तो पता है कि ही इज़ आस्किंग ब्राइब, बट लेकिन किसी को नॉलेज नहीं है तो वो क्या समझेगा। बोला वाकई में ये फाइलिंग का प्रोसेस है, इसके 1000 रुपये देने पड़ते हैं। ठीक है, तो मैंने कहा फिर रिसीट दे दो इसकी। कह रहा फिर मैं ऐसी रिपोर्ट भेज दूंगा, कभी पासपोर्ट नहीं बनेगा, सोच लो। तो फिर बात खत्म हो गई। फिर करप्शन क्या करेंगे? देखो हम अन्ना हजारे नहीं बन सकते। व्हेनेवर देयर इज अ डिलेमा पे मनी बेस्ट है। सर ऐसे जॉब के लिए वेरिफिकेशन हुआ था मेरे रिलेटिव का, तो उन्हें भी पुलिस स्टेशन से आपको पैसे लेने पड़ेंगे। दिस इज कॉल्ड रेंट सीकिंग, बिकॉज जब सरकारी नौकरी लग जाएगी तो फिर तुम हमारी तरह पैसे लोगे, तो अभी दे दो थोड़े से, क्योंकि तब हम आपसे ले नहीं पाएंगे। सो दिस इज कॉल्ड रेंट सीकिंग बिहेवियर विच रिजल्ट्स इनटू करप्शन एंड करप्शन ऑफ माइंड एंड करप्शन ऑफ वर्कफोर्स। यस, रिसोर्सेज रेंट सीकिंग इज एग्जैक्टली इसी बात, इसका एक एग्जाम्पल आया आज सुबह न्यूज़पेपर में, कल ही एक प्रोटेस्ट चल रही है न्यूज़पेपर में नहीं, सॉरी ट्विटर पे, न्यूज़पेपर तो ऐसी रिपोर्ट ही नहीं करती। एक प्रोटेस्ट चल रही है, अदानी इज टेकिंग अप सम माइंस, कोल माइंस इन झारखंड या छत्तीसगढ़ का है, झारखंड का ही होगा, छत्तीसगढ़ में तो कोल नहीं है ना, है पूरी बेल्ट में मयूरभंज तक कोल ही कोल है, शायद झारखंड का है या पता नहीं कहाँ का, देख लेना। अब वहाँ पे क्या हो रहा है, गवर्नमेंट ने बहुत कम रेट पे माइंस जो है वो अंबानी अदानी को दे दी हैं, ऐसा कह रहे हैं, अभी पता नहीं एग्जैक्ट क्या है। सो आइडिया इज दैट पीपल द ट्राइबल पीपल आर प्रोटेस्टिंग फॉर देयर जल जंगल एंड जमीन, क्योंकि वो ये कह रहे हैं कुछ एक 200 something विलेजेस वहाँ के खराब हो जाएंगे नेचुरली और एनवायरमेंटली, वो खराब हो जाएंगे। माइनिंग का बहुत बड़ा प्रॉब्लम ये लोग फेस करते हैं ट्राइबल्स, जब माइनिंग होती है कोल की और जब वो कोल ट्रक से जाता है तो ट्रक उस कोल का जो भी रेसिड्यू होता है वो चारों तरफ गिराता हुआ जाता है, उससे वो लैंड भी खराब होती है, वो वेजिटेशन भी खराब होती है, और आसपास रहने वाले जो लोग होते हैं उनका पानी भी कंटामिनेट होता है और उनकी एयर भी कंटामिनेट होती है। ये एक ऐसी प्रॉब्लम है एनवायरमेंटल जो माइनिंग के चारों तरफ रहने वाली विलेजेस बहुत टाइम से फेस कर रहे हैं।
अब प्रॉब्लम क्या है इन ट्राइबल्स के साथ, बिकॉज दे आर ओनली डिपेंडेंट अपॉन दीज विलेज रिसोर्सेज और फॉरेस्ट रिसोर्सेज, और ऐसे में अगर उस माइनिंग के चलते, उनको माइनिंग से प्रॉब्लम नहीं है, उनको प्रॉब्लम है माइनिंग से होने वाले आफ्टर इफेक्ट की। अगर ऐसे आफ्टर इफेक्ट के चलते हेल्थ क्राइसिस की वजह से और इन सब इश्यूज के वजह से अगर उनको वो जगह छोड़ के जानी पड़े, यानी उनका रिहैबिलिटेशन हो, तो वो कहाँ जाएंगे? उनका प्रॉब्लम ये है। वो ये कहते हैं इफ़ वी लीव दिस प्लेस सो वी डोंट हैव एनी वेयर टू गो। सरकार कहेगी चलो आपको, हम आपको प्रधानमंत्री आवास योजना दे देंगे, आज से यहाँ से 200 किलोमीटर दूर ले लेंगे, अर्निंग कहाँ से करेंगे? दे डोंट हैव स्किल्स, देन दे डोंट हैव राइट द एजुकेशन जो कि आपको इस मार्केट में चाहिए। वो अपने विलेजेस अपने उसके लिए बने हैं, फॉरेस्ट के लिए। तो ये क्राइसिस आ रही है। तो अब यहाँ पे जो भी अब नेचुरल रिसोर्स था, गवर्नमेंट ने सस्ते रेट पे दे दिया, अब वो जो माइनर है वो क्या कर रहा है? वो रेंट सीकिंग कर रहा है, ठीक है। ही इज़ बेसिकली टेकिंग अवे ऑल द प्रॉफिट्स, हेफ्टी प्रॉफिट्स वो ले जा रहा है, और जिनकी वो ज़मीन थी, जिनको वो बिलोंग कर रहे थे नेचुरल रिसोर्सेज, वो डिस्प्लेस हो गए। तो रेंट सीकिंग थ्योरी यही कहती है। अब इसका रिजल्ट क्या होगा कि आपने जो भी हेफ्टी प्रॉफिट्स कमाए उसको आप री इन्वेस्ट करो उस विलेज में, पक्का इंफ्रास्ट्रक्चर क्रिएट करो, स्कूल्स क्रिएट करो, ट्राइबल्स के बच्चों को एजुकेशन दो, उनको फॉर्मल एजुकेशन में लेकर और उसका फॉर्मल जॉब्स में उनको इनकॉर्पोरेट किया। तभी जो हमारी फॉरेस्ट राइट एक्ट जो आया था उसमें यही कहा गया था कि जब भी आप कोई लैंड फॉरेस्ट टू नॉन फॉरेस्ट कन्वर्ट करोगे तो वहाँ पे एक फैमिली के एक पर्सन को उस पर्टिकुलर एंटरप्राइज में जॉब दी जाएगी, जो कि अभी तक इम्प्लीमेंट नहीं हुआ है। हाँ, रेंट सीकिंग तो कैपिटलिज्म के साथ आया। इट इज़ ऑल अबाउट द करप्शन। अब दैट करप्शन कैन बी इन द कैपिटलिस्ट सोसाइटी, दैट कैन बी इन द गवर्नमेंट, दैट कैन बी विज योर पर्सनल रिलेशंस, वो कहीं भी हो सकता है। तो आइडियाज रेंट सीकिंग व्हेन यू ट्राई टू सीक द रेंट विदाउट इन्वेस्टिंग। अब ये मत समझ लेना कि आपका जो लैंडलॉर्ड है वो ज़्यादा रेंट लेता है तो वो रेंट सीकिंग हो गई। भाई उसने इस प्रॉपर्टी में इन्वेस्ट किया है, ये प्रॉपर्टी उसकी है, वो आपसे कुछ एक्स्ट्रा पैसे नहीं मांग रहा, वो डिमांड सप्लाई के मांग रहा है। एक्स्ट्रा नो डाउट मांग रहा है, मार्केट और सर्विसेज के हिसाब से एक्स्ट्रा, बट मार्केट ऐसे ही काम करती है। आप आज से 8 महीने पहले ले लेते यहाँ पे रूम, आपको इतने सारे रूम 50% पे मिल रहे थे और अभी 20,000 दे के भी नहीं मिल रहा। इट इज़ ऑल अबाउट द मार्केट डिमांड सप्लाई थ्योरी। ये जो है दिस इज नॉट रेंट सीकिंग, दिस इज डिमांड सप्लाई थ्योरी। और वो जो है जहाँ रिसोर्सेज आपके हैं नहीं, आपने कुछ इन्वेस्ट किया नहीं, फिर भी आप रिटर्न ढूंढ रहे हो, दैट इज रेंट सीकिंग अप्रोच ऑफ डेविड रिकार्डो। क्लियर? देन नेक्स्ट आता है न्यू लिबरल पैराडाइम। व्हाट इज लिबरल एंड व्हाट इज न्यू लिबरल? What is liberal? Anyone? Sir, liberal, yeah, liberty and liberal, sir, we can understand that within the framework of laws, you have got freedom to exercise or do your duty or do your activities. लिबरल वर्ड कहाँ से आया है? लिबर्टी से आया है ना। अब दिस लिबरल वॉज इन कॉन्टेक्स्ट, क्योंकि यहाँ पे हम गवर्नेंस पढ़ रहे हैं, न्यू लिबरलिज्म जो हम इकोनॉमिक कॉन्टेक्स्ट में पढ़ते हैं, दिस लिबरलिज्म इज इन कॉन्टेक्स्ट ऑफ फ्रीडम। ऑफ ट्रेड एंड कॉमर्स, दिस इज कॉल्ड ठीक है, यही हुआ लिबरलिज्म विद रिगार्ड टू योर इकोनॉमिक्स, वेयर प्राइवेट पार्टिसिपेशन और प्राइवेट पीपल हैव फ्रीडम ऑफ ट्रेड एंड कॉमर्स, फ्रीडम ऑफ एस्टैब्लिशिंग एंटरप्राइजेस, फ्रीडम ऑफ रनिंग इंडस्ट्रीज, एंड गवर्नमेंट पार्टिसिपेशन इज मिनिमम। गवर्नमेंट इज नॉट
इंटरफेयरिंग, पार्टिसिपेशन, इंटरफेयरिंग, सब कुछ मिनिमम है. ये थी लिबरलिज्म की अप्रोच. अब दिस लिबरलिज्म अप्रोच में क्या हुआ ओवर द टाइम, हमने क्राइसिस देखा सोशियोलॉजी में, आपने पढ़ा, फिर मार्क्स आए, मार्क्स ने कम्युनिज्म की बात की, सोशलिज्म से शुरू हुए, कम्युनिज्म तक पहुंच नहीं पाए. अल्टीमेटली क्या होता है कि एक ऐसा सिनेरियो आता है 1970s का वर्ल्ड ओवर, जहाँ पे देखा है दिस लिबरलिज्म, भाई कैपिटलिज्म जो है वो लिबरलिज्म का ही ऑफशूट है. लिबरलिज्म इज मोर लाइक अ पॉलिटिकल आइडियोलॉजी, व्हेन यू अप्लाई इट इन द वर्किंग ऑफ इकोनॉमिक्स इट बिकम्स कैपिटलिज्म. ठीक है, वेयर द कैपिटलिस्ट पीपल, दोज हु हैव मनी, दे टेंड टू एंजॉय ऑल द बेनिफिट्स, दे आर सीकिंग द प्रॉफिट्स, दे आर एक्सप्लॉइटिंग द रिसोर्सेज इररिस्पेक्टिव ऑफ वॉट अदर्स आर गेटिंग, दे आर गेटिंग एवरीथिंग, दिस इज कॉल्ड कैपिटलिज्म. तो लिबरलिज्म गेव बर्थ टू कैपिटलिज्म. कैपिटलिज्म एक्सप्लॉइटेड द सोसाइटी. एक्सप्लॉइटेशन में क्या हुआ, वेज गैप बढ़ते गए, बिकॉज हैव्स एंड हैव नॉट्स का क्लास आया, बुर्जवाजी और प्रोलेटेरियट्स बने. सो अल्टीमेटली एक टाइम के बाद 1960s-70s में, वैसे हो पहले से रहा था, बट बिकॉज नाउ देवर डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट्स अक्रॉस द वर्ल्ड, सो वट देवर डूइंग इज देवर लुकिंग एट दी वेलफेयर ऑफ द पीपल, देवर ट्राइंग टू लुक एट द वेलफेयर ऑफ द पीपल. और उनको ये पता चला कि एक सेगमेंट ने तो बहुत पैसा कमा लिया और एक सेगमेंट जो है वो कुछ नहीं कमा पाई, और इकॉनमी में के शेप ग्रोथ हुई है. यानी दोज हु हैव गॉट समथिंग, मतलब दोज हु हैव गॉट एवरीथिंग एंड देर आर पीपल हु हैव गॉट नथिंग. सो द गैप बिटवीन द पीपल इज वाइडनिंग ईयर बाय ईयर. तो इसमें एक नया कॉन्सेप्ट लाया गया अक्रॉस. इनफैक्ट ये वो टाइम था जब जापान का इंडस्ट्रियलाइजेशन भी हाईएस्ट पीक पे था, ब्रिटेन भी ठीक काम कर रहा था, यूएसए भी पीक पे था, और यूएसएसआर का जो कम्युनिज्म है या फिर जो सोशलिज्म है वो बहुत ज़्यादा वीक होता जा रहा था. सो ऐसे केस में मार्गरेट थैचर, नाम सुना है, देन इन यूएसए रोनाल्ड रीगन, दे केम अप विद द आइडिया के काम करते हैं, इस लिबरलिज्म को वापस से रीइन्वेंट करते हैं, नियो पॉलिसीज लेके आते हैं, और कोशिश ये करते हैं कि गवर्नमेंट जो है वो उन लोगों का ध्यान रखे जो नीचे रह गए हैं. वेलफेयरिज्म की पॉलिसी को इम्प्लीमेंट करते हैं, और यहीं से ब्रिटिश इकॉनमी, यूएस इकॉनमी ने अपने आप को चेंज करना स्टार्ट किया. एंड दे स्टार्टेड गिविंग बेनिफिट, दे स्टार्टेड सेइंग कि ठीक है आप लोग बेनिफिट्स ले रहे हो, आप लेते रहो, लेकिन इन लोगों का ध्यान हम रखेंगे. एंड दिस इज वेयर द होल आइडिया ऑफ, क्योंकि लिबरलिज्म तो कह रहा था कि भाई दोज हु हैव रिसोर्सेज दे कैन एंजॉय, दोज डोंट हैव रिसोर्सेज स्टेट हैज नो ड्यूटी टूवर्ड्स देम. बट यहाँ पे स्टेट ने कहा कि नहीं भाई, जो पीछे रह गए उनकी भी ड्यूटी है हमारे पास, तो हमें यहाँ पे डेवलपमेंट प्लानिंग करनी पड़ेगी. इसलिए कहा जाता है कि न्यू लिबरलिज्म 1970s-80s में, लेट 70s-early 80s में यूके में आया, देन सेम टाइम यूएसए में आया, देन उसके बाद 1990s के बाद इंडिया में आया. डिस्पाइट ऑफ द फैक्टर कि इंडिया ने क्या किया, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने अपने आप को रोल बैक किया, लेकिन वेलफेयरिस्ट नेट के साथ, सेफ्टी नेट के साथ, ऐसे ही रोल बैक नहीं किया. बैंक्स को लाइसेंस देने स्टार्ट किए, लेकिन आरबीआई ने रेगुलेशंस बढ़ाए. टेलीकम्युनिकेशन सेक्टर को फ्री किया, लेकिन ट्राई को एस्टैब्लिश किया. गेटिंग दिस, देन मार्केट में सेबी को लेके आए, स्टॉक मार्केट्स में, ठीक है, जो भी आपके स्टॉक इंस्ट्रूमेंट, स्टॉक मार्केट्स हैं, कैपिटल मार्केट्स हैं, उनको एक्सपैंड किया, उसमें फंड्स मंगाए, एफडीआईस, एफपीआईस कराई, लेकिन स्टैब्लिश किया एट द सेम टाइम कोई ऐसा इंस्टीट्यूशन जो उनको ध्यान रखे. Neoliberalism was not much about welfareism. It was about कि after the New Deal 1930s में FDR ने बहुत ज़्यादा state intervention कर दिया था. It was about rolling back of the state. That's why Margaret Thatcher ने काफ़ी सारे privatize किया था, NHS को छोड़ के बाकी सब privatize कर दिया. Ronald Reagan pursued rolling back of socialism. It was more about rolling back of state rather than welfareism. Of course, there was one tenet of equitable growth. Exactly. बिल्कुल. देखो. रोलिंग बैक ऑफ स्टेट हो रहा था, ठीक है, 1991 में वही मैंने कहा कि स्टेट ने इंडिया से भी रोल बैक किया, मतलब स्टेट ने इंडस्ट्री से भी रोल बैक किया, लेकिन नॉट एट द कॉस्ट ऑफ पुअर पीपल. यही चीज़ न्यू लिबरलिज्म में हमने ऐड ऑन करी. लिबरलिज्म तो पहले से चलता आ रहा था, हमने उसे न्यू टर्म क्यों दिया, वाई वी गेव द टर्म न्यू इन नेचर. दे कुड हैव डन इट द वे दे वर डूइंग इट, भाई लिबरलिज्म वॉज पार्ट एंड पार्सल, इट एस्टैब्लिश इन 18th सेंचुरी. अब नाउ इन यू कैन से इन 1970s-1960s स्टेट के पास कुछ एंटरप्राइजेस बचे थे, स्टेट उनको प्राइवेटाइज कर देता, प्राइवेटाइज कर दिया, स्टेट की ड्यूटी खत्म हो गई. लेकिन न्यू लिबरलिज्म एज अ कॉन्सेप्ट को क्यों ज़्यादा इमर्ज, मतलब क्यों बहुत ज़्यादा प्रोपोगेट किया गया,
नहीं, लिबरल बात आपकी सही है. देखो लिबरलिज्म क्या कर रहा है, लिबरलिज्म कर रहा है कि प्राइवेट को इनवाइट कर रहा है, लेकिन नॉट एट द कॉस्ट. न्यू लिबरलिज्म ये कह रहा है कि आप प्राइवेट को इनवाइट कर लो, हमें उसमें दिक्कत नहीं है, लेकिन आप पुअर की कॉस्ट पे नहीं करोगे. पुअर का ध्यान क्या करेगी, सरकार रखेगी. तभी तो हमने कहा ना, न्यू लिबरल पैराडाइम जो है इंडिया का वो बदल गया विद रिगार्ड टू पॉलिटिकल सोशल इकोनॉमिक डेवलपमेंट, बिकॉज अब स्टेट को रोल बैक होना था. लेकिन स्टेट गरीब को किसके सहारे छोड़ के जाती, द पर्सन हु आर पुअर, दोज हु कैन नॉट अर्न द वेजेस, उनको अंबानी और अदानी के लिए तो नहीं छोड़ते, एयरटेल सुनील भारती मित्तल के तो नहीं छोड़ते. तो इसलिए स्टेट ने कहा कि ठीक है, वी विल रोल बैक. भाई लिबरलिज्म है, नव उदारवाद है, न्यू इनफॉर्म है, तो वी विल रोल बैक. वी डोंट हैव एनी प्रॉब्लम विद रोलिंग बैक, बट वी विल मेक श्योर कि सेफ्टी नेट्स जो हैं वो इंश्योर रहेंगे उन लोगों के लिए. यही एक रीज़न था न्यू लिबरलिज्म का कि आपका जो 9th फाइव ईयर प्लान था उसमें गवर्नमेंट ने मेक श्योर किया कि इस तरह की स्कीम्स आएँ जो पावर्टी एलिवेशन की बात करें. 10th फाइव ईयर प्लान में ये इंश्योर किया गया कि एग्रीकल्चर को प्राइम मूविंग फैक्टर बनाया जाएगा डिस्पाइट ऑफ हाई इंडस्ट्रियलाइजेशन. 10th आया 2002 में, डिस्पाइट ऑफ हाई इंडस्ट्रियलाइजेशन. भाई एक तरफ तो आप इंडस्ट्रियलाइजेशन की बात कर रहे हो, दूसरी तरफ आप FDIs को इंश्योर कर रहे हो, प्राइवेट बैंक्स खोल रहे हो, लेकिन आप 2002 में जाके क्या कह रहे हो कि नहीं एग्रीकल्चर जो है वो हमारा प्राइम मूविंग फैक्टर बनेगा. देन 11th फाइव ईयर प्लान में वुमेन को सेंटर ऑफ प्लानिंग मान के वुमेन सेंटर्ड पॉलिसीज या जेंडर स्पेसिफिक पॉलिसीज लाने की बात की गई. सो दिस इज वेयर यू विल सी कि आपके जो प्लान है ना, प्लान नंबर 8, प्लान नंबर 9, प्लान नंबर 10, प्लान नंबर 11, 12 तो कभी इंप्लीमेंट नहीं हो, वैसे 12 वॉज ऑल अबाउट वेलफेयरिज्म. तो ये चार प्लान जो आए हैं पोस्ट 91, उसमें ये बात इंश्योर की गई कि गवर्नमेंट का रोल उन लोगों के लिए बहुत ज़्यादा बढ़ जाए जो खुद से कुछ नहीं कर पा रहे, या फिर जिनसे जिनको कैपिटलिज्म से लॉस होने वाला है. ठीक है, सो दिस इज वॉट इज कॉल्ड. इनफैक्ट अगर आप वाउ जैसे ऐसे बात करोगे ना, तो इसका कीवो पढ़िए, कीनिस थ्योरी पढ़िए, कीन्स की पढ़ा है, जॉन मेड कीन्स थोड़ा बहुत क्या कहता है. हाँ, सर कौन सी थ्योरी, वेलफेयर को लेके इकोनॉमिक थ्योरी, इन कॉन्ट्रास्ट टू योर एडम स्मिथ. स्मिथ टॉक्ड अबाउट कि कभी भी स्टेट का पार्टिसिपेशन नहीं होना चाहिए, मार्केट शुड बी फ्री. द कॉन्सेप्ट ऑफ फ्री हैंड, व्हाट इज फ्री हैंड, नो एक्सटर्नल फैक्टर शुड इंटरफेयर एक्सेप्ट डिमांड एंड सप्लाई. यहाँ की जो रेंट्स हैं फ्री हैंड पे चलते हैं ना, क्योंकि डिमांड है इसलिए रेंटल्स हाई हैं. अगर यहाँ से पूरी मार्केट शिफ्ट हो जाए तो कोई डिमांड कर पाएगा इतने रेंटल्स, फ्री हैंड है. यानी देर इज नो एक्सटर्नल फैक्टर इन्वॉल्व, इट इज ऑल अबाउट डिमांड एंड सप्लाई. अब क्या हुआ, 1930s में जब डिप्रेशन आया, 31, 32, 33 का जो ग्रेट डिप्रेशन का टाइम था, उसमें इकोनॉमीज रिवाइव नहीं कर पा रही थी. दिस कॉन्सेप्ट ऑफ फ्री हैंड अल्टीमेटली फेल्ड. अभी तक ये लगता था कि फ्री हैंड जो है वो मार्केट को ऑपरेट करता है, जब तक मार्केट में फ्री हैंड रहेगा मार्केट अच्छे से काम करेगी, कैपिटलिज्म विल ग्रो एंड बेनिफिट्स विल बी गिवन टू दोज हु हैव स्किल्स, नीडी नहीं, जो कर सकते हैं. ठीक है, जिनमें पोटेंशियल है, जो करना चाहते हैं उनको मिलेगा बेनिफिट, जो अंबानी बनना चाहता है वो अंबानी बने, कोई नहीं रोकेगा उसे. सो अल्टीमेटली दिस इज व्हाट इज द आइडिया ऑफ फ्री हैंड. लेकिन 1931-32 के बाद देखा गया कि मार्केट तो फेल कर गई. अभी तक आपने सब कुछ मार्केट पे छोड़ दिया और मार्केट फेल कर गई. तो यहाँ पे जॉन मेड कीन्स जो कि ब्रिटिश इकोनॉमिस्ट थे, उन्होंने एक थ्योरी लिखी. उन्होंने कहा कि जब भी इस तरह की मार्केट फेल करती है तो हमें इससे यह पता चल जाता है कि कैपिटलिज्म पर से कैन नॉट बी द सोल डिसाइडिंग फैक्टर ऑफ इकोनॉमिक्स. देयर हैज टू हैव स्टेट इंटरवेंशन. जब भी क्राइसिस आएगी स्टेट का इंटरवेंशन
नेसेसरी होगा, बट बिकॉज वट एवर पॉलिसी स्टेट विल बी ब्रिंगिंग इन, दीज पॉलिसीज विल बी प्रो पीपल. दिस इज वेयर द गवर्नमेंट विल स्पेंड मनी, दिस इज वेयर द गवर्नमेंट विल इन्फ्यूज मनी, दिस इज वेयर द गवर्नमेंट विल एंश्योर दैट बेसिक इम्यूनिटीज आर फुलफिल्ड, दिस इज वेयर गवर्नमेंट विल गिव कैश टू पीपल, और उससे क्या होगा, मार्केट में वापस से ग्रोथ आएगी. गेटिंग दिस? और कैपिटलिज्म के जो साइड इफेक्ट्स हैं वो मिनिमाइज हो जाएंगे. कोविड में यही हुआ, कोविड में फ्री हैंड फेल हो गया, कैश इन्फ्यूज किया गया अक्रॉस द वर्ल्ड, हर गवर्नमेंट ने कैश दिया. अब हम, हाँ ठीक है, उसका अल्टीमेट आप देखोगे, यही प्रॉब्लम 1944 में भी आई थी, हाई इन्फ्लेशन हो गया था, वही प्रॉब्लम अब फेस कर रहे हैं, दो साल करेंगे और फिर से. लेकिन अल्टीमेटली स्टेट का इंटरवेंशन नेसेसरी है, आइडिया ये है. तो यही न्यू लिबरलिज्म कहता है कि लिबरलिज्म करते रहो, ठीक है, प्राइवेटाइज कर दो, लेकिन मेक श्योर इन द नेम ऑफ लीव ऑफ प्राइवेटाइजेशन आप लोगों को बेनिफिट्स, जो नीडी हैं उनके बेनिफिट्स रहें. सो न्यू लिबरल पैराडाइम मीन्स डेवलपमेंटल प्लानिंग इन्वॉल्विंग अ पॉलिसी मॉडल टेकिंग अकाउंट ऑफ पॉलिटिकल सोशल इकोनॉमिक डायनेमिक्स, ट्रांसफरिंग कंट्रोल ऑफ इकोनॉमिक फैक्टर्स फ्रॉम पब्लिक सेक्टर टू प्राइवेट सेक्टर, बट वी हैव टू मेक श्योर दैट द पीपल आर एबल टू गेट बेनिफिट. ठीक है, दोज हु कैन अफोर्ड एक्सेस टू रिसोर्सेज एंड बेनिफिट फ्रॉम प्राइवेटाइजेशन आर लेस लाइकली टू बी इंटरेस्टेड इन सपोर्टिंग द पब्लिक एफर्ट्स टू बेनिफिट सोसाइटी. हेंस न्यू लिबरल एरा के बाद आपको ये चीज मेक श्योर करनी है कि वेलफेयरिज्म आपको लेके आना है. क्लियर है स्टेट के एंड से? तभी तो गवर्नमेंट ने पॉलिसीज बढ़ा दी. क्लियर हुआ? कोई डाउट? ठीक है, देन नेक्स्ट इज योर इश्यूज. क्या क्या है? इनइक्वालिटीज बढ़ने लग गई, क्रिएशन ऑफ मोनोपोलीज होने लग गई, अनसस्टेनेबल इकोनॉमिक ग्रोथ है, ग्लोबलाइजेशन फिनोमिनन जिससे, जिसके दोनों फैक्टर्स हैं प्रो एंड कॉन्स, ये आप उसमें देख लेना सोशियोलॉजी में. देन अल्टीमेटली इसलिए गवर्नमेंट को ओवर द टाइम इंश्योर करना पड़ा कि वेलफेयरिज्म लेके आना है, करप्शन फ्री गवर्नेंस करनी है, फंडामेंटल राइट्स को इंश्योर करना है, और जितने भी सो कॉल्ड आपके ऐसे सेक्टर्स हैं लोगों के जो अर्निंग नहीं कर पा रहे उनको आपको कैश फ्लो देना है. ठीक है, तो ये सारी चीज़ें आप कर लोगे, आई गेस इसमें कुछ ऐसा है नहीं. देन एक प्लानिंग कमीशन को लेके, वो अब पुराना हो गया, वो खुद ही पढ़ लेना, नोट्स में दे रखा है. देन रोल ऑफ नीति आयोग, सबसे इंपॉर्टेंट फैक्टर क्या है नीति आयोग और प्लानिंग कमीशन का डिफरेंस? वन इज हाईली सेंट्रलाइज्ड बॉडी, वन वॉज, अनदर इज नॉट दैट सेंट्रलाइज्ड. ठीक है, इट हैज रिकमेंडेटरी रोल. ठीक है, वट इट इज गोइंग, इट इज बेसिकली इंश्योरिंग दैट वेरियस पॉलिसीज कैन बी इम्प्लीमेंटेड थ्रू वेरियस मिनिस्ट्रीज एंड अल्टीमेटली जो भी आपका गोल है वो फुलफिल हो सके. तो नीति आयोग के केस में देख लेना चेंज कैसे किया. डिसेंट्रलाइजेशन के केस को हमने ज़्यादा अडॉप्ट किया, तो सबसे पहली चीज़ क्या किया, स्टेट गवर्नमेंट को प्रोएक्टिव रोल दे दिया नीति आयोग में कि आप करो जो कि पहले प्लानिंग कमीशंस कर रहे थे. देन उसके बाद जो भी नॉलेज हब डेवलप करने हैं, लॉन्ग टर्म विजन डेवलप करना है, प्लेटफॉर्म देना है, सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है कोऑपरेटिव फेडरलिज्म. दिस वी हैव ऑलरेडी डन इन पॉलिटी वाली क्लास. कॉम्पिटेटिव फेडरलिज्म को इंश्योर करना है. कोऑपरेटिव मीन्स कॉपरेशन अमंग द स्टेट्स एंड सेंटर. कॉम्पिटेटिव मीन्स वेयर स्टेट एंड स्टेट कैन कम्पीट सो दैट अपने अपने लोगों को ज़्यादा बेनिफिट दे पाएँ. अब तमिलनाडु ये बोले कि देखो हमारे यहाँ के लोगों की पर कैपिटा इनकम ज़्यादा है, तो फिर कर्नाटका को भी लगेगा ना हमें भी इम्प्रूव करना है. सो दे विल ऑल्सो ब्रिंग इन मोर रिसोर्सेज और दे विल ऑल्सो ब्रिंग इन गवर्नेंस जिससे कि ये चीज़ इंश्योर हो जाए. देन वट आर द मेजर्स बेटर पॉलिसी फॉर्मुलेशन के पूछे जाएँ अगर आपसे, तो सबसे बढ़िया तरीका क्या होता है पॉलिसी फॉर्मुलेशन का, इज डिसेंट्रलाइजेशन. ठीक है, तो ये सारी चीज़ें देखो रटनी पड़ेंगी, इसमें ऐसा कुछ बहुत समझने वाला नहीं है. एक सेकंड देना बस, क्लास 11:30 तक है ना, दूसरी क्लास कौन सी आज? इको शुरू हो रहा है, कोई डाउट तो नहीं यहाँ तक? ओके, देन नेक्स्ट इज योर
ये सारी चीज़ें कैसे कैसे इम्प्रूव करना है ये आपको नोट्स में से पढ़ना होगा। देन इवेल्यूएशन ऑफ स्कीम्स हैं आपके नोट्स में, रीसेंट जो स्कीम्स हैं उसको आप करके जाना। ये थोड़ी सी हर स्कीम का देखो एक चीज़ याद रखना, कोई भी स्कीम आप लिख रहे हो ना, हम क्रिटिसिज्म देख लेते हैं, जो देखो बेनिफिट्स हैं वो तो स्कीम टू स्कीम वेरी करेंगे, कौन सी स्कीम में क्या बेनिफिट है आपको खुद से पॉइंट्स देखने होंगे। कुछ एक चैलेंजेस हैं जो हर जगह इंप्लीमेंट करने हैं, जो आपको एथिक्स के केस स्टडी में भी इंप्लीमेंट हो जाएंगे, जहाँ पे फंड्स है इस तरह की प्रॉब्लम है करप्शन की। सबसे बड़ा होता है अंडर यूटिलाइजेशन ऑफ फंड, ये हर स्कीम का प्रॉब्लम है अक्रॉस द कंट्री, हर स्कीम का प्रॉब्लम है अंडर यूटिलाइजेशन ऑफ फंड। इस स्कीम में फंड का यूटिलाइजेशन नहीं हुआ, कितना हुआ कितना नहीं हुआ ये स्कीम टू स्कीम इट विल वेरी। द नेक्स्ट इज लैक ऑफ प्रॉपर मॉनिटरिंग, ये भी सबका प्रॉब्लम है, बिकॉज योर एग्जीक्यूटिव द डिस्ट्रिक्ट अथॉरिटीज द पंचायत हैव सो मेनी स्कीम्स रनिंग अक्रॉस, दे डोंट हैव टाइम टू मॉनिटर ईच ऑफ देम इंडिविजुअली एंड प्रॉपरली। ये एक बड़ा प्रॉब्लम हो जाता है कि नॉन कंप्लायंस है, गाइडलाइंस का कंप्लायंस नहीं होता है, और मंथली रिपोर्ट जैसे हर स्कीम की सीख की जाती है, इसकी भी सीख की जाती है, टाइम से नहीं आती। तो बेस्ट है लैक ऑफ प्रॉपर मॉनिटरिंग। अब हाँ, ये इंडिविजुअल हो जाएगा कि ड्रॉपआउट रेट्स बढ़ गया है, अनबैलेंस एक्सपेंडिचर पैटर्न, ये आपको वेरी करेगा स्कीम टू स्कीम कि बैलेंस रहा अनबैलेंस रहा है, ठीक है। देन उसके बाद कैसे बेटर हो पाएगा, प्लान इंटरवेंशन हर जगह बता देना स्कीम में कि इंटरवेंशन गवर्नमेंट प्लान करेगी, स्टेट या फिर आपकी जो एग्जीक्यूटिव बॉडीज़ हैं डिस्ट्रिक्ट अथॉरिटीज़ हैं वो प्लानिंग के साथ काम करेंगे तो चीज़ें बेटर हो जाएंगी। देन प्राइवेट सेक्टर के साथ पार्टिसिपेशन, अगेन जितनी भी सोशल सेक्टर स्कीम्स हैं सब जगह बताना है कि प्राइवेट सेक्टर इज़ वेरी इंपॉर्टेंट, लाइक NGOs, SHGs, इफ दे विल गेट इन्वॉल्व ऑटोमेटिकली सोशल सर्विस विल बी डन, ठीक है, और थिंग्स विल बी बेटर। देन इफेक्टिव मॉनिटरिंग, ये भी सबके साथ है, हर स्कीम का इफेक्टिव मॉनिटरिंग करोगे तो स्कीम जो है वो अच्छी हो जाएगी, और स्ट्रिक्टर इन्फोर्समेंट ऑफ पॉलिसी गाइडलाइंस। तो ये तीन चार पॉइंट्स हैं जो हर जगह आपको रेडी मिल जाएंगे आंसर में, ठीक है। कोई भी स्कीम लिख रहे हो तो वहाँ पे कैपिटल का क्राइसिस, वहाँ पे मॉनिटरिंग का क्राइसिस, यूटिलाइजेशन ठीक से नहीं होना, अनबैलेंस एक्सपेंडिचर होना, यहाँ पे प्लान एक्सपेंडिचर करना, पार्टनरशिप करना, मॉनिटरिंग करना और स्ट्रिक्ट इन्फोर्समेंट करना, ठीक है। नेक्स्ट इज योर नरेगा। नरेगा थोड़ी सी शेयर इंपॉर्टेंट हो जाती है, बार बार न्यूज़ में है, ठीक है, फंड्स को लेके। तो क्या है, मिनिस्ट्री ऑफ रूरल डेवलपमेंट की है, आइडिया इज टू गिव 100 डेज ऑफ वर्क। तो ये क्या कहता है, स्टैट्यूटरी मिनिमम वेज की बात करता है, मतलब लॉ के अकॉर्डिंग वेज मिलेगी और 100 दिन का रोज़गार जो है वो मिलेगा। सबसे बड़ा इसका प्रॉब्लम ये है कि 100 डेज कभी नहीं मिलते। अब क्या क्या हुआ, बहुत कम लोगों को काम मिला, ये एक बड़ा प्रॉब्लम है। माइग्रेंट क्राइसिस में फंड्स भेजे गए बट वो एडिक्वेट अमाउंट ऑफ फंड्स नहीं थे, इसलिए बहुत ज़्यादा बेनिफिट नहीं हो पाया। सबसे बड़ा इशू है स्किल मैपिंग नहीं हो पा रही है। अब जो कंस्ट्रक्शन कर रहे हैं नरेगा वर्कर्स, उनके पास स्किल नहीं है, नो हाउ नहीं है, टेक्निकल नो हाउ नहीं है, और वो विलेज में जो भी इंफ्रास्ट्रक्चर बना रहे हैं वो परमानेंट क्वालिटी का भी नहीं बन रहा है, ठीक है। सो अल्टीमेटली वेस्टेज ऑफ मनी भी बहुत हो रहा है। लेट अस से इफ दे हैव क्रिएटेड समथिंग, सम यू कैन से प्लेग्राउंड, प्ले एरिया, तो उसको उतना इफेक्टिवली एफिशिएंटली स्किलफुली नहीं बनाया गया है, फंड्स तो आपके पूरे लग गए लेकिन जो काम उसको एक प्रॉपर कॉन्ट्रैक्टर या लेबर के थ्रू होता वो नहीं हो पाया। अल्टीमेटली एक तरह से ये भी इसका क्रिटिसिज्म है कि इट इज़ ओनली वेस्टिंग फंड्स जस्ट टू एंगेज पीपल एट विलेज लेवल, ये स्कीम चलाई जाती है, ठीक है। कच्चा सामान बनाओ, मतलब आपका अनसस्टेनेबल इंफ्रास्ट्रक्चर बनाओ, उसको तोड़ दो, फिर बनाओ, फिर तोड़ दो, ये ज़्यादा चलता है इसमें, तो अच्छा इंफ्रास्ट्रक्चर क्रिएट नहीं हुआ। इसलिए एक ना इसके लिए एक रिफॉर्म बहुत पहले सजेस्ट किया गया था, दैट वॉज विद रिगार्ड टू वन इकोनॉमिस्ट, 2013 में आया था नरेगा 2.0 के केस में, उसमें ये कहा था कि इसको प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना से लिंक कर देना चाहिए, ठीक है। विलेज में आप लेट अस से विद रिगार्ड टू लाइवलीहुड मैनेजमेंट इस स्कीम में अलाउ कर देना चाहिए कि विलेज का एक पूरा लाइवलीहुड स्टॉक रखो, मनरेगा के पैसे से लाओ और उसका मैनेजमेंट मनरेगा के वर्कर्स करें और उसके बेनिफिट्स पूरे विलेज को पहुँचे, समथिंग लाइक दिस। एग्रीकल्चर फार्म्स में अलाउ करो प्राइवेट लोगों के, ठीक है। लेट अस से किसी के पास एग्रीकल्चर फार्म है, वो मनरेगा से लेबर ले ले, ठीक है, और वो मनरेगा के लेबर वहाँ पे यूटिलाइज कर दे और वो पंचायत को पैसा दे दे, जो पैसा वो बाहर देने वाला था लेबरर्स को वो पंचायत के फंड में जमा करा दे और पंचायत उस फंड से लेबरर्स उसके पास भेज दें। गेटिंग दिस, प्राइवेट मेरा फार्म है, आई वुड हैव टेकन अप लेबरर्स फ्रॉम आउटसाइड, आई वुड हैव पेड देम मनी। अब क्या हो रहा है, मेरे यहाँ कौन काम करने आ रहा है, मनरेगा के वर्कर्स काम करने आ रहे हैं जो मनरेगा में रजिस्टर्ड हैं, जो पैसा मैं उनको देता वो मैंने
पंचायत के फंड में जमा करा दिया और वो पैसा उनके पास चला गया. सो अल्टीमेटली द विलेज मनी इज विद इन दैट पर्टिकुलर एरिया ओनली एंड पीपल आर गेटिंग जॉब्स. एग्रीकल्चर फार्म्स को इंक्लूड करने की बात की जा रही थी कि आप इसमें एग्रीकल्चर फार्म्स को इंक्लूड कर सकते हो, ठीक है. देन अल्टीमेटली कहीं कहीं पे, अच्छा सबसे बड़ा इसका ड्रॉबैक भी कहेंगे और ये भी कहेंगे कि यहाँ पे मशीन्स यूज़ करना अलाउड नहीं है. कोई भी मनरेगा का काम हो रहा है वहाँ पे मशीन्स अलाउड नहीं है, कॉन्ट्रैक्टिंग आउट अलाउड नहीं है, हैंड हेल्ड वर्क ही होगा, मतलब वही काम किया जाएगा जो हाथ से किया जाता है. कंस्ट्रक्शन उतना ही होगा जो हाथ से किया जाता है, ठीक है. डिगिंग द वेल हाथ से ही किया जाएगा, नो मशीन इन्वॉल्वमेंट. यही रीज़न है ना, तो इसलिए कहा जाता है कि जब हाई मशीनरी अवेलेबल है तो एटलीस्ट आप सस्टेनेबल इंफ्रास्ट्रक्चर तो क्रिएट करो. पैसा तो पूरा जा रहा है, आप सस्टेनेबल इंफ्रास्ट्रक्चर क्रिएट करो. आप कोशिश ये करो कि मशीन की जो यूसेज है उसको मिनिमलिस्टिक कर दो, ठीक है, 20% 25% इतना कर दो. लेकिन कोशिश ये होनी चाहिए कि आप एक सस्टेनेबल इंफ्रास्ट्रक्चर, कॉन्ट्रैक्टिंग आउट बिल्कुल अलाउड नहीं है, वो चीज़ ठीक है कि कॉन्ट्रैक्ट पे वर्क नहीं दिया जाएगा, वर्क जो है वो विलेज के लोग ही करेंगे. दूसरा सबसे बड़ा प्रॉब्लम आ जाता है कि स्किल मैपिंग नहीं है, पेमेंट नहीं हो पा रही विलेजेस की. देन इनएडिक्वेट फाइनेंसिंग है, इनकम्प्लीट वर्क है, काम पूरा नहीं होता, डिले हो जाता है, बीच में छोड़ के भाग जाते हैं. क्वालिटी ऑफ वर्क का इशू है, एसेट क्रिएशन जो है वो बहुत ही खराब क्वालिटी के हैं. तो अल्टीमेटली वी आर वेस्टिंग फंड्स इन द नेम ऑफ गिविंग देम एम्प्लॉयमेंट. इससे अच्छा तो उनकी स्किल डेवलप करके आप उन्हें कहीं और काम पर लगा दो, फैक्ट्रीज भेज दो. आप ये पैसा खराब नहीं करो. जितना पैसा आप इनके विलेज की एम्प्लॉयमेंट पे दे रहे हो उतना पैसा आप एजुकेशन सिस्टम पे खर्च करोगे. सो ऑटोमेटिकली फ्यूचरिस्टिक जो आपकी आने वाली जो जनरेशन है, फ्यूचर जनरेशन है, उसको इस स्कीम की जरूरत नहीं पड़ेगी. सो दिस इज नथिंग बट गिविंग डोल्स, ठीक है ना. सो देयर वाज एन एसे ना, लेंडिंग अ हैंड इज बेटर देन गिविंग अ डोल. सो मनरेगा इज नॉट लेंडिंग अ हैंड एट ऑल, इट इज गिविंग यू अ अनसीजनल वर्क ऑफ 100 डेज. ये सबसे बड़ा क्रिटिसिज्म है. यू आर क्रिएटिंग अनसस्टेनेबल इंफ्रास्ट्रक्चर एट द कॉस्ट ऑफ पब्लिक फाइनेंसेस एंड दैट इज बींग वेस्टेड एंड नो स्किल इज बींग क्रिएटेड आउट ऑफ इट. अब डिच गड्ढा खोदने की कौन सी स्किल है? चार लोग खड़े कर दो, हो जाएगा शाम तक. 100 दिन काम करना है तो 100 दिन तक करते रहो. 100 दिन तक जहाँ तक पहुँचे उतना बड़ा गड्ढा हो जाएगा, फिर उसका करेंगे क्या? फिर नेक्स्ट डे उसको फिल कर देंगे. मोदी जी आए थे संसद में तो उन्होंने इसको काफ़ी क्रिटिसाइज किया था कि ऐसी स्कीम को मैं इसलिए जिंदा रखूंगा क्योंकि कांग्रेस की खामियों को गेत बताएगी. बट अल्टीमेटली देखो, स्कीम इज नॉट बैड एट ऑल. प्रॉब्लम है इसके इम्प्लीमेंटेशन में, इसमें कुछ रिवैम्प करने की जरूरत है. मिहिर सेन कमेटी थी आई गेस, इकोनॉमिस्ट मिहिर सेन थे ना. मैं इसका आपको हैंडआउट दूंगा. मिहिर सेन, मिहिर शाह, हाँ मिहिर शाह कमेटी नरेगा 2.0 2013 में रिपोर्ट दी थी. जब तक रिपोर्ट उनकी सबमिट हुई तब तक गवर्नमेंट चेंज हो गई. कांग्रेस वॉज वेरी इन इम्प्लीमेंटिंग दिस रिपोर्ट. बट अल्टीमेटली हुआ क्या कि बीजेपी आ गई. बीजेपी ने कहा हमें तो नरेगा चाहिए नहीं है. तो अल्टीमेटली दिस वॉज थ्रोन इन द ट्रैश बिन. बट दिस इज़ अ वेरी गुड रिपोर्ट, इसका मैं आपको हैंड आउट दूंगा. इसमें बहुत अच्छे रिफॉर्म्स बताए थे कि हाउ दिस स्कीम कैन बी मेड मच बेटर, ठीक है. देन उसके बाद मेजर्स क्या हैं? कैप ऑफ 100 डेज शुड बी रिमूव टू 200 डेज. अनएम्प्लॉयमेंट अलाउंसेज जो है वो गारंटेड होने चाहिए. सोशल ऑडिटिंग का मेजर है. लोकल बॉडीज़ का प्रोएक्टिव इन्वॉल्वमेंट होना चाहिए. ये सारी चीज़ें इसमें हैं, ठीक है. नेक्स्ट इज प्रधानमंत्री आवास योजना, हाउसिंग फॉर ऑल. इसके भी लेकुनास देखेंगे कि क्या क्या इसमें इश्यूज आ रहे हैं, ठीक है. तो इसको कल करेंगे और आपको एक हैंडआउट मिलेगा बस, अब नरेगा का. कोई और हैंडआउट तो नहीं है ना पेंडिंग? हैंडआउट्स आ गए सारे पहले के? कोई डाउट? क्रिटिसिज्म के स्कीम्स के, स्कीम्स के रेड टेपिज्म है, ठीक है, नॉन एग्जीक्यूशन है. उसके बाद रेंट वही आपका हाई करप्शन है, ब्यूरोक्रेटिक आपका ये है एटीट्यूड है विद रिगार्ड टू द इम्प्लीमेंटेशन. देन उसके बाद एपैथी, ब्यूरोक्रेटिक एपैथी इज अ राइट वर्ड कि ब्यूरोक्रेसी इज वेरी एपैथेटिक टू द नीड्स ऑफ दीज पीपल. देन उसके बाद मिस क्रिटिसिज्म में नेक्स्ट जो आता है विद रिगार्ड टू द अनट्रेन्ड स्टाफ है इन द मिनिस्ट्रीज इज वेल. सोशल ऑडिट तो करा रहे हैं पर सोशल ऑडिट के लिए हमारे पास वर्कफोर्स ही नहीं है. और जेनरिक में क्या क्या आ सकता है बताओ? क्रिटिसिज्म हर स्कीम का भी सबसे बड़ा है वेस्टेज ऑफ फंड, एक्सेसिव वेस्टेज ऑफ फंड. फाइनेंशियल में देख लो एक्सेसिव वेस्टेज ऑफ फंड. दूसरा ब्यूरोक्रेटिक में देख लो ब्यूरोक्रेटिक हर्डल्स.
ठीक है, और रेड टेपिज्म, ब्यूरोक्रेटिक एपैथी, गवर्नमेंट के केस में देख लो पॉलिटिसाइज्ड अप्रोच टुवर्ड्स अ स्कीम, वही पॉलिटिसाइज्ड अप्रोच, पॉलिटिकली मोटिवेटेड। अब वही ना कि ठीक है, अब ही इज अ पीएम, अब कम कुछ कहेंगे नहीं, लेकिन आपको ये स्टेटमेंट नहीं देना चाहिए कि कांग्रेस की गलतियों को जिंदा रखना, अल्टीमेटली वेस्टिंग फंड्स, इधर फाइंड अ रिवैम्प और क्लोज इट। बट इन कोविड वी हैव सीन कि इट हैज बीन इंस्ट्रूमेंटल इन कीपिंग पीपल बिजी, लेकिन प्रॉब्लम ये ना कि लोगों को बिजी नहीं रखना है आपको, ठीक है उनको फंड्स देने हैं, उनको बिजी रखना, तो उसका कुछ रिटर्न भी तो हो कंट्री को। वेस्टिंग मनी 80,000 crores, 40,000 crores, कांग्रेस ने तो 80,000 crore तक दिए हैं नरेगा को, इस सरकार ने तो बहुत कम कर दिया, 32,000, 33,000, 30,000, काफ़ी फंड्स कम हो गए। सो दैट मनी कुड हैव बीन यूज इन एजुकेशन, आप एजुकेशन में ला के उसको बेटर कर सकते हो, क्लियर। बट अगेन क्योंकि पावर्टी एलिवेशन भी नेसेसिटी है, तो देर हैज़ टू बी अ बैलेंसिंग आउट अप्रोच। यू कैन नॉट डिनाई अ स्कीम फुल्ली और यू कैन नॉट बी प्रो स्कीम फुल्ली, यू हैव टू डू अ बैलेंसिंग आउट अप्रोच, ठीक है। कॉस्ट बेनिफिट थ्योरी आपको लगानी पड़ेगी। कॉस्ट बेनिफिट क्या कहता है? ये कहता है 100 days का वर्क, सस्टेनेबल इंफ्रास्ट्रक्चर, और देन मोर यू कैन से वेज ऑफ एंगेजिंग देम, और ज़्यादा तरीके उनको एंगेज करने के, जैसे लाइव स्टॉक मैनेजमेंट, एग्रीकल्चर लैंड में टिलिंग कराना, ठीक है, परमानेंट इंफ्रास्ट्रक्चर क्रिएट कराना, स्किल्स डेवलप करना, ये भी ले आओ उनके उसमें। उनको बोलो कारपेंटरी सीखो 100 दिन, और 100 दिन के पैसे लो सीखने के, फिर जब 100 दिन में कारपेंटर बन जाओ तो जाओ शहर में जाके कारपेंटरी का काम करो। सो दिस इज हाउ यू विल क्रिएट एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज़। तो रादर देन गिविंग देम वर्क, गिव देम स्किल्स विद इन दैट मनी ओनली, बिकॉज फिर उसके बाद आपको उनको फिर वर्क देने की जरूरत नहीं पड़ेगी। वंस दे हैव स्किल दे विल बी एबल टू, वो था ना एक, इफ़ यू वॉन्ट टू क्या था, फिश वाला, जापानीज ना कि हाँ, टीच अ मैन हाउ टू फिश एंड कुछ ऐसा ही था वही, हाँ, इफ यू गिव मैन अ फिश यू विल फीड हिम फॉर अ डे, इफ यू टीच हिम हाउ टू फिश यू विल फीड हिम फॉर लाइफ, कुछ ऐसे ही करके था, देख लेना, ठीक है, क्लियर, ठीक है, फिर कल मिलते हैं, कोई डाउट तो नहीं? मीनवाइल पढ़ के आना है डॉक्यूमेंट पूरा और फिर इसको डिस्कस करेंगे। यस, देखो विद रिगार्ड टू द रिडक्शन ऑफ सोशल बजट इट इज नॉट जस्टिफाइड एट ऑल, बट हाँ हम ये कह सकते हैं बिकॉज इट वॉज एन एक्स्ट्रॉर्डिनरी सर्कमस्टेंस ऑफ कोविड, ये एक रीजन था कि गवर्नमेंट के बजट रिडक्शन ओवरऑल सब जगह देखा गया बिकॉज रेवेन्यूज इम्पैक्ट हुए हैं। बट अल्टीमेटली इन सच सिनेरियो फिर वही जैसे जॉन मेड कहते हैं कि यू नीड टू स्पेंड मोर ऑन वेलफेयर ऑफ द पीपल फॉर सर्टेन टाइम्स, तो एक साल का वेलफेयर के लिए आपको स्पेंड करना था, एंड देन अल्टीमेटली हाँ, रिडक्शन इन टर्म्स ऑफ एजुकेशन, रिडक्शन इन टर्म्स ऑफ हेल्थ शुड नॉट बी रिड्यूस्ड, वेयर एज रिडक्शन इन नॉन कोर आस्पेक्ट्स कैन बी रिड्यूस्ड, ठीक है ना, तो ये है। देन एक और लास्ट में पढ़ेंगे, वैसे तो वो यूनिवर्सल बेसिक इनकम लास्ट में, वो पॉलिसी अभी देखेंगे अगली क्लास में कि वेदर इट इज़ बेनिफिशियल और नॉट, मतलब उसका क्या होना चाहिए। सो अल्टीमेटली उसको 2017 की एक सर्वे में बात की गई थी यूबीआई की 16 के, उसके बाद कभी भी बात नहीं की गई यूबीआई की, ठीक है, तो कल मिलते हैं फिर।